Okay, so we are starting with a fresh topic, which is quantitative methods. Although percentage-wise, quantitative methods or QM doesn't seem to be big. What percentage was it? Just check your notes. 12%. The first class that had taken place, I had given a very elaborate introduction of all the 10 topics, what they are and their percentages. So QM comprises 12% of the exam. However, it has an indirect effect on various topics such that I take it as 20-30% of the exam because it has a direct effect on other topics. Now what we do is that given our huge focus on QM, I tend to divide it into a certain portions. For example, there is one portion which is called time value of money and discounted cash flow, DCF. Time value of money and discounted cash flow is, in a very low manner speaking, all that discussion about compound interest and annuities. Okay? The second part is basic statistics. There is no need to copy right now. A discussion is going on. I'll tell you when to copy. Basic statistics will comprise central tendency, dispersion, probability, probability distributions. Then we have advanced statistics. Advanced statistics will comprise of sampling hypothesis, if you have heard the name. And the fourth part will be technical analysis. Technical analysis as in stock markets mein charts banta rehta hai na. If you have happened to observe sometimes the charts of stocks, the way they are moving, how are they used for the purpose of deciding which stock will go up, which stock will go down? That is technical analysis. So these are the four portions in which we divide the curriculum. We are going to start with this one, okay, TVM and DCF. So you may now start writing. Please write down. Quantitative methods. Quantitative methods. Okay, and within quantitative methods, the first is TVM and DCF, time value of money and discounted cash flow. Let's write short form only right now. TVM and DCF. Second is basic statistics. Basic statistics. Third is advanced statistics. Advanced statistics. And the fourth is technical analysis. Technical analysis. Okay. So the first topic is TVM and DCF. Let's give the heading. Time value of money. Time value of money, TVM. Okay. So just to ensure normal common sense instinct in this topic, I am asking you a question. The question is, there are two projects, project A and project B. Abhi copy nahi karna hai, discuss ho raha hai. Project A and project B, which a company has to choose between. They are mutually exclusive. Iska matlab in dono mein se ek project chunna hai. I hope project word se communicate ho raha hoga. Big investments to be made in either in A or in B. Mutually exclusive, dono mein se ek. The cash flows of the two projects are as follows. Project A mein, the firm has to invest $500 million. First year, inflow will be $300. Second year, inflow will be $200. Third year, $100. Project B may $500 million. First year, inflow will be $100. Second year, $200. Third year, $300. Two projects, A and B. Both the projects are similar in all other respects. Okay, you cannot
टॉक अबाउट सर इसमें ऐसा हुआ तो कुछ नहीं. सेट्रस पेरिब्रस बोथ आर इक्वल इन ऑल रिस्पेक्ट्स. 500 जाएगा, 300, 200, 100 आएगा, 500 जाएगा, 100, 200, 300 आएगा. विच प्रोजेक्ट शुड वी चूज? मेरे को फर्स्ट वॉइस जो सुना था प्रोमिनेंट वो था ए के बारे में, एंड देन मेरे को कुछ कुछ अपोजिट सुना है बी के बारे में, यानी द डोमिनेंट पार्ट ऑफ द क्लास इज इन फेवर ऑफ व्हाट? ए. ठीक है, ए इज द करेक्ट आंसर फॉर समबडी ऑफ अस हु डिड नॉट कमिट टू इट. ए इज द करेक्ट आंसर बिकॉज अगर आपके पास 600 मिलियन आने वाला है, 600 मिलियन 300 प्लस 200 प्लस 100, व्हाट इज इट? 600. अगर 600 आने वाला है तो कॉमन सेंस सेज दैट वो जल्दी आए तो बढ़िया या देरी से आए तो बढ़िया? जल्दी आए तो बढ़िया. अगर 600 ही आने वाला है तो जल्दी आए तो बढ़िया. तो जो प्रोजेक्ट बी है उसमें तो मेजर पार्ट ऑफ द मनी इज बैक एंडेड, इट्स कमिंग टुवर्ड्स द एंड. बट प्रोजेक्ट ए में मेजर पार्ट ऑफ द मनी इज कमिंग टुवर्ड्स द बिगिनिंग. दिस इंस्टेंट इज टाइम वैल्यू ऑफ मनी. ठीक है, इन केस समबडी हू सेड बी ही थॉट दिस वे, इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर. इंक्रीजिंग ऑर्डर, डिक्रीजिंग ऑर्डर से मतलब ही क्या है? वेन 600 आने वाला है यार, पूरा का पूरा 600 फर्स्ट ईयर आ जाए तो और बढ़िया. ठीक है ना? सो टाइम वैल्यू ऑफ मनी एसेंशियली मीन्स दैट अ रूपी टूडे इज मोर प्रेशियस देन अ रूपी अ ईयर फ्रॉम नाउ. इफ दिस सीम्स टू बी अ डायलॉग टू एनीबडी, तो इन दैट केस लेट मी जस्ट मेक इट ईजी. इफ आई वे टू आस्क यू टू पे मी 1000 टूडे, मेरे को 1000 दो और मैं तुमको आज ही 950 दूंगा, प्लीज गिव मी 1000 राइट नाउ, आई विल गिव यू 950 बैक. देयर इज नोबडी ऑन दिस प्लैनेट हु विल से ओके, इजंट इट? गिव मी 1000, आई विल गिव यू 950 बैक. व्हाई? बट देयर वुड बी मेनी पीपल हु वुड परहैप्स अग्री दैट गिव मी 950 टुडे, आई विल गिव यू 1000 आफ्टर वन ईयर. तुम 950 दो, तुमको 1000 एक साल बाद देंगे. इनफैक्ट मेरे को और एक बीच में बोलना चाहिए था, गिव मी 950 टुडे, आई विल गिव यू 950 आफ्टर वन ईयर. विल यू अग्री? No, illogical. Give me 950 today, I'll give you 950 after 1 year. Stupidity. Why would you? ठीक है, but if you give me 950 today, I'll give you 1000 after 1 year. You may agree. You cannot say sir, I will, because 950 और 1000 के बीच में एक 500 extra मिल रहे. What's the percentage? Calculator please. 5%. अरे sorry, 50. मैंने क्या बोला था? 950 और what figures I used? 950 and 1000. सॉरी 50 एक्स्ट्रा मिल रहे हैं. सो 50 डिवाइड बाय 950 इज व्हाट परसेंटेज? मोर देन 5%. 50 बाय 950 मेरे एग्जांपल में इज व्हाट परसेंट एग्जैक्टली प्लीज? 50 बाय 950 इनटू 100 इज व्हाट परसेंट? 5.26%. 5.26%. अपने में से बहुत जन को 5.26% हो सकता है सूट नहीं करेगा. You're getting a 5.26% return. From an Indian mentality point of view, does 5.26% seem to be high or low? Low. From an Indian point of view, definitely 5.26 seems to be low. I'm talking about common sense. Because India mein average mein inflation ranges around 4.5-5%. Inflation ranges around 4.5-5%. Yani cheezon ka daam kareeb 5% badhta hai. So in that case, if you are giving me 950 today and I'm giving you 1000 after 1 year, actually, the purchasing power of 1000 after 1 year will be the same as the purchasing power of 950 today. In case somebody did not get it, 950 से आज जो सामान खरीद सकते हैं, एक साल बाद 1000 रुपया से वही सामान खरीद पाएंगे. Ultimately, मनी का तो वर्थ है सामान ना. Ultimately, what goods you can buy, the purchasing power. So it is same. Actually, you are getting a 0% return. अगर 5.26% inflation हो गया, तो what return have you earned in 1 year? Zero. Nothing in terms of real purchasing power, whatever. So time value of money ka matlab hai money standing at different point of time. Money standing at different point of time. 200 over here, 190, sorry, 200 over here, 200 and say 30 over here, 290 over here. Teen option hai. आपको या तो 200 मिलेगा एक साल बाद, या 230 मिलेगा दो साल बाद, या 290 मिलेगा चार साल बाद. 200 एक साल बाद, या 230 दो साल बाद, या 290 चार साल बाद. इन तीनों में से एक आपको चुनना है. ठीक है, कौन सा चुनेंगे? यहां पे देखा जाए तो फाइट है. देयर इज अ फाइट, इजंट इट?
Nobody can say that's obvious hai, ye wala badi hai. Am I correct? 200, 230, 290, तीनों में फाइट है ना, दिख रहा है? जो 290 बढ़िया लग रहा है वो चार साल बाद है, जो 200 घटिया लग रहा है वो एक साल बाद है. दैट्स टाइम वैल्यू मनी. पहले टाइम वैल्यू मनी का फील तो आ जाए हर तरीके से, ठीक है? तो सो टाइम वैल्यू ऑफ मनी इज ऑल द टॉक अबाउट इंटरेस्ट रेट. इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट इज द प्राइस ऑफ मनी. इट इज द प्राइस ऑफ मनी. इन अ लिबरलाइज्ड इकॉनमी, इन अ नॉन रेगुलेटेड इकॉनमी, द प्राइस ऑफ एवरी कमोडिटी इज डिटरमिंड बाय द फ्री फोर्सेज ऑफ डिमांड एंड सप्लाई. एंड दैट्स ट्रू फॉर इंटरेस्ट रेट ऑल्सो. इंटरेस्ट रेट इज डिटरमिंड बाय डिमांड एंड सप्लाई. ठीक है? इनकेस समबडी इज नॉट कंफर्टेबल विद दिस डायलॉग कि इंटरेस्ट रेट इज डिटरमाइंड बाय डिमांड एंड सप्लाई, तो इन दैट केस लेट मी हैव दिस इंटरेस्ट रेट यहां पर ले रहा हूं. This is demand, this is supply. At an interest rate of 3%, demand for money by the corporates, जो लोग borrow करना चाह रहे हैं, would be high or low? High. Low interest rate, 3%. Indian mentality सोचो, 3% is very low. But demand for money मतलब by the corporates who want to borrow money would be what? High. So the demand for money is 10,000 crores. But those who are investing with corporates, those who are lending to corporates at 3%, they will supply less or more? Less. The compensation is not adequate. 3% bahut kam hai. So perhaps it is 6,000 crore. So at 3%, there is excess demand. This is not a state of equilibrium. At a rate of 5%, perhaps the demand is equal to 8,000 crores and supply is also equal to what? 8,000 crores. Okay, equilibrium. At suppose 7%, demand is equal to 6,000 crore while supply is equal to say 10,000 crore. There is excess supply. ठीक है? तो in that case यहाँ पे तो eco का जो basic बोलते हैं ना, law of demand and law of supply भी cover हो गया. Law of demand states that higher the prices, quantity demanded falls. Same चीज. But we are not talking about over here bread and butter and stuff. We are talking about money. ठीक है? It's equally applicable. So interest rate is determined by the demand and supply of money. Is that okay? Because understand, अपना जो exam है उसमें English language dialogues statements are irrelevant. कोई मतलब ही नहीं है. ठीक है? कि आपको बोलना आता है interest rate is determined by demand and supply of money. आपको feel करना पड़ेगा. Multiple choice पे दिख जाएगा वो कैसे feel काम आएगा. ठीक है ना? Okay. तो interest rate is determined by the demand and supply of money. Now. I'm talking from the point of view of investor, as in saver. एक बार अपने lenders का बात करें. आप लोग अपना पैसा लगाना चाह रहे हो. You're going to lend money. You're going to buy a share. You're going to buy a bond. You're going to buy a property. You're going to buy a real estate. You're going to buy a commodity. If you do any of these things, जो मैंने बोला अभी fast, buy a share, buy a bond, buy a commodity, buy a real estate, you are parting with money. You are parting with what? Money. Okay? You will not part with money unless and until you expect a certain rate of return. Okay? That rate of return is interest. That rate of return is interest. So in that case, given a choice between a government bond versus another government bond, there are two government bonds. Government bond A, government bond B. Dono mein difference kya hai sun lo before I speak that. बाई चांस बॉन्ड क्लियर नहीं हो रहा है तो बॉन्ड का मतलब समझना. एक बार वन ईयर का बॉन्ड है, कितने साल का? वन ईयर का. इफ यू पे अ सर्टन अमाउंट राइट नाउ यू विल गेट दैट अमाउंट प्लस समथिंग अ ईयर फ्रॉम नाउ. इज इट ओके? वन ईयर बॉन्ड है, एक साल बाद आपको उससे ज्यादा मिलेगा. वन ईयर बॉन्ड है. बॉन्ड ए इज अ इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड बॉन्ड. वॉट बॉन्ड? इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड बॉन्ड. द वर्ड इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड इट सेल्फ generate some instincts. ठीक है? Bond B has no such inflation protection. Bond B is a bond. It does not provide any protection against inflation. Protection against inflation का मतलब समझ गए होगे. As a lender or investor, everybody is affected by inflation because you are lending your money today and that money has a certain purchasing power. You can buy certain goods, but when you get the money later, at that time prices of goods may go up.
ठीक है, यू डोंट नो बाय हाउ मच, देर इज अनसर्टेनिटी, बट इफ इट गोज अप टू मच, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा हो गया, यू विल रिपेंट यार क्यों पैसा फालतू में दिया अपने कमती इंटरेस्ट पे, देखना इन्फ्लेशन ही ज्यादा हो गया. वो जो अनसर्टेनिटी आपके माइंड में चल रहा है, दैट इज परचेसिंग पावर रिस्क. वॉट रिस्क? परचेसिंग पावर रिस्क और इन्फ्लेशन रिस्क. ठीक है ना, बॉन्ड ए गवर्नमेंट बोल रहा है जो लोग भी ये बॉन्ड बाई कर रहे हैं उनको इन्फ्लेशन का चिंता नहीं करना है, बिकॉज इट इज वॉट, इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड. यानी इफ आई एम द गवर्नमेंट आई एम सेइंग दैट प्लीज व्हेन यू आर लेंडिंग टू मी वाया बॉन्ड ए यू डोंट वरी अबाउट इन्फ्लेशन, बिकॉज वॉट एवर इन्फ्लेशन टेक्स प्लेस इन द ईयर, विच आई ऑल्सो डोंट नो, वॉट एवर इन्फ्लेशन विल टेक प्लेस, आई विल गिव यू दैट इन्फ्लेशन टूगेदर विद सम रिटर्न. इन्फ्लेशन जो भी हुआ मैं सेपरेटली दूंगा. तो प्लीज अभी मन में ब्याज सोचते समय यार कितना रिटर्न मांगे, इन्फ्लेशन का मत बोलना. ठीक है, कि इन्फ्लेशन हो गया तो डोंट टॉक अबाउट इट, बिकॉज आई एम गोइंग टू गिव यू इन्फ्लेशन सेपरेटली ना. बट बॉन्ड बी में गवर्नमेंट क्या बोल रहा है, यू गिव मी अ सर्टन मनी, आई गिव यू अ सर्टन मनी प्लस समथिंग एक्स्ट्रा आफ्टर वन ईयर. ठीक है, तो एंड रिमेंबर आई एम नॉट कंसर्न अबाउट योर इन्फ्लेशन. जो इन्फ्लेशन है वो तुम मन में सोच लेना, मतलब मेरे को मत बोलना कि सर इन्फ्लेशन इतना हो गया आपको ज्यादा देना चाहिए. आर यू अंडरस्टैंडिंग द स्टोरी? तो इन दैट केस किस बॉन्ड से मन में सोचते हुए यू विल डिमांड अ हायर रिटर्न? आप मन में सोच रहे हो यार 1000 रुपया देते हैं इंटरेस्ट चाहिए, तो किस बॉन्ड से यू विल डिमांड अ हायर रिटर्न? बी से, ऑब्वियस है. ठीक है, बी से यू विल डिमांड अ हायर रिटर्न, दोनों गवर्नमेंट बॉन्ड है. ठीक है, बी से यू विल डिमांड अ हायर रिटर्न बिकॉज वहां पे तुम्हारे मन में इन्फ्लेशन भी आना चाहिए. तो तुम्हारे मन में क्या चल रहा है कि यार इन्फ्लेशन मेरे ख्याल से 6% होने वाला है और उसके अलावा मैं अपना पैसा सेक्रीफाइस कर रहा हूं, 2-3% तो और चाहिए. तो मन में क्या आ गया? 8 लो. जबकि बॉन्ड ए में क्या आया? इन्फ्लेशन का चिंता है नहीं यार, तो 2-3 क्या आया? 2-3%. थिंक इंस्टिंक्टिवली. ठीक है, तो ये जो बॉन्ड ए से जो रिटर्न है, बॉन्ड ए से जो रिटर्न है उसको अपने बोलते हैं रिस्क फ्री रियल रेट ऑफ रिटर्न. रिस्क फ्री रियल रेट ऑफ रिटर्न, दो एडजेक्टिव्स यूज किया है, एक तो रिस्क फ्री और एक रियल. रिस्क फ्री और एक रियल. फर्स्ट वाला तो इतना इजी है समझने में कि मैंने उसका कोई इंट्रोडक्शन बांधा ही नहीं. रिस्क फ्री, यू आर लेंडिंग टू द गवर्नमेंट, यू आर लेंडिंग टू द गवर्नमेंट. तो बेसिकली रिस्क ऑफ डिफॉल्ट इज देयर और नॉट देयर? Not there, because the government has printing power. Okay, it can print money and return it back. So government ka default ka scope kam hai, although exceptional cases mein many governments have defaulted. Theek hai, to khas kar to foreign investors. But then exceptional cases se apne normal rhythm class ka spoil nahi kar sakte hai. To iska matlab ek bar ye mane, haan sir, jo domestic government ka bond hai wo ek tarah se risk free hai. ठीक है ना, बिकॉज वाई वुड द गवर्नमेंट डिफॉल्ट इफ द गवर्नमेंट डजेंट हैव मनी, इट कैन प्रिंट द सेम ना, सिंपल एज दैट. तो इसका मतलब रिस्क फ्री. रिस्क फ्री मतलब नो रिस्क. रियल मतलब विदाउट इन्फ्लेशन. रियल मतलब विदाउट इन्फ्लेशन. ठीक है, वाई रियल? बिकॉज सर इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन है ना, इन्फ्लेशन का तो प्रोटेक्शन है, तो तुम इन्फ्लेशन का प्रीमियम क्यों मांग रहे हो? नहीं मांगोगे तुम, तुमको तो हम बोल रहे हैं इन्फ्लेशन अलग से दे देंगे, तुम उस छोड़ के बताओ कितना चाहिए. तो रिस्क फ्री रियल रेट ऑफ रिटर्न इज सपोज 3%. हाउ मच? 3%. तुमने मन में सोचा कि यू हैव अ सर्टेन मनी, 1000 रुपया तुम्हारे पॉकेट में, कैन यू कंज्यूम इट? यस, यू कैन बाय गुड्स एंड सर्विसेज. यू हैव 1000 रुपीज. व्हेन आई आस्क्ड कैन यू कंज्यूम इट, यस सर आई कैन बाय गुड्स एंड सर्विसेज टुडे, आई कैन यूज इट फॉर कंजम्पशन. इफ यू लेंड इट यू आर गोइंग टू सैक्रीफाइस कंजम्पशन. यू आर गोइंग टू सैक्रीफाइस कंजम्पशन. एवरी इन्वेस्टमेंट, नो एक्सेप्शन, every investment is a sacrifice of consumption. Every investment is a sacrifice of consumption. Human beings by nature would prefer current consumption as compared to future consumption. Anybody would like to consume today, but when that person is being asked to defer consumption, defer, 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 he will demand a certain rate of return, otherwise he will not. That return that you demand for the sacrifice of current consumption is known as risk-free real rate. Risk-free real rate. ओके, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ सैक्रिफाइसिंग कंजम्पशन. ठीक है ना, जबकि ये जो रेट है नीचे वाला, दिस इज रिस्क फ्री नॉमिनल रेट. रिस्क फ्री नॉमिनल रेट. रिस्क फ्री नॉमिनल रेट. नॉमिनल मतलब इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन. नॉमिनल मतलब इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन. एंड सपोज दैट इज 3 + 5 = 8%. 5% इज आवर इन्फ्लेशन फोरकास्ट. इन्फ्लेशन फोरकास्ट. सो 3% चाहिए प्लस 5 क्या चाहिए? 8. ठीक है, तो रियल मतलब विदाउट इन्फ्लेशन, नॉमिनल मतलब विथ इन्फ्लेशन. ये लोगों को इजीली बैठ जाता है. ठीक है ना, बट
कब कौन सा यूज करना है वो क्लियर हो जाए. एक तो क्लियर हो चुका है, व्हेन देयर विल बी इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन. व्हेन देयर विल बी इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन, यू आर इन्वेस्टिंग इन अ सर्टेन प्लेस बट यू आर प्रोटेक्टेड अगेंस्ट इन्फ्लेशन. व्हिच रेट इज टू बी यूज्ड, रियल और नॉमिनल? रियल. अगर इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन है तो इन्फ्लेशन 5% नहीं चाहिए, देन वी रिक्वायर रियल रेट. बट अगर इन्फ्लेशन का प्रोटेक्शन नहीं है, यू आर गोइंग टू सफर इन्फ्लेशन, तो अपने को नॉमिनल रेट चाहिए. क्या रेट चाहिए? नॉमिनल. मैं एक पोर्शन कंप्लीट होने के बाद अपने यहां पे डिक्टेट कर दूंगा, ठीक है? तो योर ऑब्जेक्टिव राइट शुड बी दैट व्हेदर यू आर अंडरस्टैंडिंग और नॉट, ठीक है? तो डू नॉट फॉरगेट अबाउट, हमारे डू नॉट वरी अबाउट रिटेंशन. तो रियल नॉमिनल क्लियर हो गया. कोई अगर तुमको बोल रहा है, ठीक है, जैसे मैं घुमा के बता रहा हूं, किस बॉन्ड का बात करो बताना, ए या बी का, अभी एक्सप्लेन कर रहा हूं, बताना कौन से बॉन्ड का बात हो रहा है. ध्यान रखना, ए में इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन है, बी में इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन नहीं है, ठीक है? गवर्नमेंट का बॉन्ड है जो आपको एक साल बाद 1000 देगा. गवर्नमेंट का बॉन्ड है जो आपको एक साल बाद 1000 देगा. आप अभी कुछ दो, वो कुछ का बात नहीं कर रहे हैं, ऑफकोर्स 1000 से नीचे है. आप अभी कुछ दो, वो 1000 से नीचे है, श्योर है. गवर्नमेंट आपको 1000 देगा. क्या देगा? 1000. 1000 माने 1000, नथिंग मोर. 1000 माने 1000, नथिंग मोर. गवर्नमेंट इज सेइंग इट विल गिव यू 1000, दैट्स इट. कौन सा बॉन्ड? बॉन्ड बी. बॉन्ड बी ना, गवर्नमेंट बोल रहा है 1000 देगा. भाई अब तो सोच ले मन में, तो इन्फ्लेशन नहीं देगा अलग से, कहां बोल रहे हैं देगा. Inflation protection is a speciality which has to be spoken. If the sum is silent, you cannot presume inflation protection. The sum mein likha hai normal bond. Bond mane kya? It is not inflation protected. Inflation protected jo hai, wo chilla ke bolna padega question mein. Nahi bola, iska matlab there is no inflation protection. The sum is silent, nothing. Aapko 1000 milne wala hai. Aapko 1000 milne wala hai. To aapko kitna chahiye? 3 ya 8? 8% is okay. 8% का मतलब आपको 1 रूपी के बदले 1.08 चाहिए. इज इट ओके? 1 रूपी के बदले 1.08 चाहिए. उल्टा बोलू तो x रूपीज के बदले x into 1.08 चाहिए. इज 1.08 ओके विथ यू ऑल? बिकॉज नॉर्मली जो हैबिट है लोगों का करना, x प्लस 8% ऑफ x. इफ आई एम गिविंग x, तो x प्लस 8% ऑफ x. बट उसका स्पॉन्टेनियस फीलिंग क्या है? x into 1.08. x into, माने ये जो मैथ्स में ये जो 1+r है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. तुम्हारा एक जनरल पिकअप 1+r का, आई विल कॉल इट इंटरेस्ट रेट फैक्टर. इंटरेस्ट रेट फैक्टर, थोड़ा सा 2 मिनट टाइम वेस्ट कर रहा हूं बट एक बार रिक्वायर्ड है. इंटरेस्ट रेट फैक्टर बोलते जाना, यानी एक रुपया का फ्यूचर वैल्यू. एक रुपया का फ्यूचर वैल्यू मैं इंटरेस्ट रेट बोल रहा हूं, ठीक है? वी आर जस्ट डूइंग अ 1 मिनट एक्सरसाइज. कई कुछ वैल्यू एडिशन बीच में होने वाला है. 7%, 1.07, 24%, 1.24, 240%, रॉन्ग हो गया है, वापस से 7%, आई सेड 1.07, 24%, 1.24, 24% 1.24, वहां तक राइट जा रहा था. 240%, 3.4, ये जो शर्मा शर्मी होता है ना, खराब रेट बोलने से 240% डाइजेस्ट नहीं हो रहा है ना, आज बोला चाहिए, ठीक है? बट सम्स पे तो होगा, यू विल बाय अ शेयर विच विल गिव 240% रिटर्न, ठीक है? एक बार ये क्लियर कर दे, इन केस इलॉजिकली पढ़ाते रहते फॉर्मूला वाइज, तो वी वेयर डूइंग दिस 1+r/100. जैसे जब आपको बोला 7%, वी वेयर डूइंग 1+7/100. वॉट इज 7/100? 0.07. यू सेड 1.07, इजंट इट? तो लास्ट में बोला 240%, तो 1+240/100, व्हाट इज इट? 2.4+1, व्हाट? 3.4. खराब तरीका ये बताने का, ये जो तरीका बताया मैंने, इससे इंस्टेंट बढ़िया तरीका क्या है? अगर कोई चीज 240% रिटर्न है, तो इसका मतलब अपना पैसा 340% बन जाएगा, बिकॉज जो पैसा है मेरा वो तो 100% है, ठीक है? अगर कोई चीज में 240% रिटर्न है, मतलब वो पैसा 340% बन जाएगा. व्हाट डज 1+r शो? आपका पैसा कितना टाइम्स बन जाएगा? कितना? लुक एट दिस टोन, द टाइम्स. योर मनी विल बिकम हाउ मेनी टाइम्स ऑफ व्हाट इट इज टुडे? 1.07 इज एक्चुअली टाइम्स. ठीक है सर, व्हाटएवर मनी इज दैट, दैट विल बिकम 1.07 टाइम्स, 1.24 टाइम्स, सो इन दैट केस 3.4 टाइम्स, ठीक है? व्हाटएवर वे यू गेट इट. आई एम कंटिन्यूइंग माय लेक्चर. 10% का मतलब 1.1, 20% का मतलब 1.2, 25% का मतलब 1.25, -5% का मतलब 0.95. फिर से शर्माना नहीं है,
माइनस 5% है 0.95, मतलब आप जो रुपया लगा रहे हो वो 5% डूब जाएगा, 5% डूब जाएगा तो बचेगा क्या, 95%। ठीक है, मल्टीपल चॉइस एग्जामिनेशन में थोड़ा सा एक गट फीलिंग चाहिए होता है, उसके लिए नोबडी कैन डू ऑल दिस डेकोरेशन इन द एग्जाम हॉल। इनफैक्ट इन द एग्जाम, लेट मी एक्सप्लेन टू यू, यू गेट एन ओएमआर शीट मिलेगा ना आंसर मार्क करने के लिए, उसके अलावा यू गेट नथिंग, यू डोंट हैव एन एक्स्ट्रा शीट टू वर्क, कोई रफ शीट ये वो कुछ भी अलाउड नहीं है। हाँ, क्वेश्चन पेपर जो है, क्वेश्चन पेपर वो तो मिलेगा, तो अब उसके अंदर गंदगी कर सकते हैं, होता है ना स्क्रिबल करना, रबर करना, तो फिर रबर ही करते रह जाएंगे वहां पे। यू अंडरस्टैंडिंग, 120 क्वेश्चन में कहां कहां लिख के रबर करेंगे, तो अपने क्लास में पढ़ाने का जो स्टाइल होता है इज मन में चल रहा है सारा कैलकुलेशन और दूसरा कैलसी पे चल रहा है। ठीक है, वी टेंड नॉट टू यूज एनी वर्किंग एट ऑल, दैट इज द स्मार्ट प्रेपरेशन। यू विल फाइंड इट हैपनिंग एज आई डू मोर एंड मोर कैलकुलेशन विथ यू। ठीक है, तो अभी आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताया, फैक्टर। क्या फैक्टर? फैक्टर मतलब 1+r। क्या 1+r? आर ऑफकोर्स मैं डेसिमल में बोल रहा हूं, ठीक है ना, व्हाटएवर इट इज। थोड़ा ट्रैक चेंज हुआ, वापस से बैक ट्रैक करते हैं। ये क्वेश्चन चल रहा था, गवर्नमेंट इज गोइंग टू गिव यू 1000 आफ्टर 1 ईयर। हाउ मच? 1000। 1000 मींस 1000, यू अंडरस्टूड, इट्स अ इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड बॉन्ड और इट्स अ नॉर्मल बॉन्ड, नॉर्मल बॉन्ड। ठीक है ना, तो इन दैट केस यू वॉन्ट 8% रिटर्न, 3+5 याद होगा, तो एक्स के बदले यू वॉन्ट एक्स इंटू 1.08। दिस मीन्स एक्स इंटू 1.08 इक्वल टू वॉट? 1000। सो एक्स equal to what? 1000 divide by 1.08, ये है ना, 1000 divide by 1.08 क्या आ रही है? 925, बताओ प्लीज, 0.93। आई विल कम टू द कैलसी स्टफ लेटर, पर थोड़ा बहुत जो सिंपल कैलसी यूज करे वो तो बताते जाओ। 925.93 इज द आंसर। ठीक है, इन इंग्लिश लैंग्वेज व्हाट वुड वी से? The 1000 which was standing at 0 or at 1? 1. 0 माने आज, 0 माने आज, नंबर लाइन, 0 माने आज, 1 माने एक साल बाद। इट इज रॉन्ग फॉर एनीबडी टू डिस्क्राइब 1 एज द फर्स्ट ईयर। व्हेन यू से फर्स्ट ईयर यू आर स्पीकिंग अबाउट अ पीरियड ऑफ टाइम, जबकि 1 इज अ पॉइंट ऑफ टाइम, 1 इज अ, इट इज द एंड ऑफ द फर्स्ट ईयर। व्हाट इज 0? इज 0 द बिगिनिंग ऑफ द फर्स्ट ईयर? यस, 0 is the beginning of the first year. So don't call 1 as the first year. 1 is the end of the first year. Be precise in terms of what you talk and what you think. ठीक है ना? तो 1 पे 1000 खड़ा था. 1 पे 1000 खड़ा था. Let us call it future value. What value? Future value. अपने को इसका value आज निकालना था. That means present value. What value? Present value. And that present value के लिए अपने 1000 में से 8% मिलाना है कि हटाना है? हटाना है, because 1000 तो 108% है. What is 1000? 108%. तो हटाने है, इसलिए we divide by 1.08 and you get 925 point something whatever आया. This process should be called compounding or discounting. Discounting. Okay? आप जो ब्याज का इफेक्ट है वो 1000 में से हटा रहे हो. You are removing the interest component and you are finding out the present value. Present value is a discounting process. What process? Discounting process. And hence the rate which is used to find out the present value, the rate which is used to find out the present value on the board, what rate? 8%. The rate which is used to find out the present value is known as discount rate. What rate? Discount. So interest rate ka financial dictionary ka meaning discount rate. इंटरेस्ट रेट माने डिस्काउंट रेट, इंटरेस्ट रेट माने डिस्काउंट रेट। डिस्काउंट को वैसे नहीं सोचे जो अपने कमोडिटीज बाई करने जाते हैं तो 20% डिस्काउंट होता है ना, वो अलग है। बिकॉज वो अगर बात करें से 1000 का एक सामान खरीदने गए और 20% डिस्काउंट है, वो 20% तो 1000 पे होता है, समझ गए? जबकि यहां पे जब 1000 को पुल कर रहे हैं तो 1000 इज 120%। वी आर डूइंग 1000 डिवाइड बाय व्हाट? 1.2। ठीक है, तो डिस्काउंट रेट, इंटरेस्ट रेट। ठीक है, तो इंटरेस्ट रेट का तीन नाम है। वन इज, इट इज द रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, इट इज द रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। व्हाट डू यू रिक्वायर इफ यू आर पुटिंग मनी समवेयर? नंबर टू, इट इज द डिस्काउंट रेट, इट इज द डिस्काउंट रेट। नंबर थ्री, इट इज द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, इट इज द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। इफ यू इन्वेस्ट एट वन प्लेस,
और उल्टा बोलते हैं, इफ यू कंज्यूम योर मनी, आपके पास 1000 है, यू डिसाइडेड टू कंज्यूम, यू डिसाइडेड टू कंज्यूम, बट यू कुड हैव अर्नड 8%, यू कुड हैव अर्नड 8%, यू आर लूजिंग द अपॉर्चुनिटी टू अर्न 8%, इफ यू कंज्यूम यू लूज द अपॉर्चुनिटी टू अर्न 8%, एक तरह से 8% इज एन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, इट्स एन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, ठीक है, तो इंटरेस्ट रेट इज एन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, इंटरेस्ट रेट इज द रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, इंटरेस्ट रेट इज द डिस्काउंट रेट, ठीक है, चेक कर रहा हूं, एग्जाम्पल दे रहा हूं, इसमें कौन सा वर्ड यूज होना चाहिए बताना है, तीन वर्ड से, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, डिस्काउंट रेट, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, तीन वर्ड में से एक आंसर होगा, क्वेश्चन दे रहा हूं आपको बताना है कौन सा वर्ड यूज करना चाहिए, तीनों का फील कर लो, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न मेरे को कितना रिटर्न चाहिए हिंदी में, डिस्काउंट रेट पैसा एफवी खड़ा है एफवी उसका प्रेजेंट वैल्यू लाने के लिए डिस्काउंट रेट चाहिए, डिस्काउंट रेट वहां पे काम आया था टू डू द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ अ फ्यूचर वैल्यू, एंड तीसरा था अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, ठीक है, ऑल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटी में जो लूज कर रहे, ठीक है, तो यू प्लान टू ट्रैवल टू यूके आफ्टर वन ईयर, नेक्स्ट ईयर समर्स यूके आप जाओगे, एंड यू हैव सॉर्टेड आउट दैट द अमाउंट रिक्वायर्ड फॉर द ट्रैवल वुड बी रुपीज 12 lakhs, हाउ मच 12 lakhs, ऑल योर शॉपिंग एवरीथिंग 12 lakh लगेगा नेक्स्ट ईयर समर्स में यूके जाओगे, तो इन दैट केस अभी अपने कितना पैसा साइड करें, साइड करें का मतलब उसको अलमारी में नहीं रखेंगे, उस पैसे को एक 1 year के बॉन्ड में लगा देंगे, 1 year के बॉन्ड में लगा देंगे जिससे वो 12 lakh बन जाए, जिससे वो 12 lakh बन जाए, वो जो रेट यूज होगा, ठीक है, वो रेट इज विच रेट, डिस्काउंट रेट, डिस्काउंट रेट, वैसे तो तीनों चीज सेम है, वो रिक्वायर्ड रेट भी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी है, बट जब बात आई गया तीनों में डिस्टिंग्विश करने का, जब भी एक फ्यूचर अमाउंट दिया हुआ है और अपने पूछ रहे बताओ उसके बदले आज कितना साइड करना पड़ेगा, यानी यू आर फाइंडिंग आउट द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द फ्यूचर वैल्यू, देन द रेट विच इज बींग यूज इज कॉल्ड वॉट, डिस्काउंट रेट, इट इज नॉट अ वेरी बिग थिंग, बट मेरे को तो करिकुलम फॉर द CFA करिकुलम आई हैव टू टीच वॉट इज देयर ना, तो इनका जो फर्स्ट लर्निंग आउटकम स्टेटमेंट है LOS, ठीक है, वो LOS है, डिस्क्राइब इंटरेस्ट रेट एज रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, डिस्काउंट रेट एंड अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, आई एम 99.99% श्योर दैट दिस LOS इज नॉट टेस्टेबल, बिकॉज दिस इज लाइक टाइम पास होता है ना, चालू किया तो शुरू में एक बार LOS दे दी है, बिकॉज ये कोई ग्रेट थिंग नहीं है, बट अपने को तो हर एक चीज को करते हुए आगे बढ़ना है ना, तो डिस्काउंट रेट कब वर्ड यूज करते हैं, जब कोई भी चीज एफवी का क्या निकालते हैं, पीवी, ठीक है, तो जबकि जो शुरू में टोन चल रहा था ना, ये जो टोन चल रहा था, हैव अ लुक, ये जो टोन चल रहा था, दो बॉन्ड है, बॉन्ड ए बॉन्ड बी, बॉन्ड ए इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड है, बॉन्ड बी जो है वो क्या है, नॉर्मल बॉन्ड, और दोनों गवर्नमेंट बॉन्ड है, तुम बताओ तुमको क्या रिटर्न चाहिए, तो तुम्हारे मन में चला सर गवर्नमेंट बॉन्ड है, रिस्क तो है नहीं, आई डोंट रिक्वायर रिस्क प्रीमियम, आई डोंट रिक्वायर रिस्क प्रीमियम, फिर चला सर बॉन्ड है तो इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड है, आई डोंट वांट इन्फ्लेशन प्रीमियम, आई जस्ट वांट द क्या बोलते कंजम्पशन के बदले जो सैक्रिफाइस हो रहा है, एक तरह से ये जो आपने सोच समझ के बोला दिस वॉज रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, वॉट वॉज इट वेन यू थिंक अबाउट हाउ मच शुड यू डिमांड, ठीक है, यार ये है ये हमें इतना और चाहिए, इतना और चाहिए, तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कब होगा ना, जो कंपेयर करेंगे, फॉर एग्जाम्पल देर इज अ पर्टिकुलर स्टॉक, इट्स अ सीमेंट स्टॉक, व्हाट स्टॉक, सीमेंट स्टॉक, सीमेंट इज ओके विद अस, इट्स अ लार्ज कैप स्टॉक, व्हाट स्टॉक, लार्ज कैप मतलब उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन, मार्केट नंबर ऑफ शेयर्स इनटू शेयर प्राइस इज मोर देन 50,000 crores, इट्स अ लार्ज कैप सीमेंट स्टॉक, एंड दैट स्टॉक दैट कंपनी इज कॉन्सेंट्रेटेड इन साउथ इंडिया, विच पार्ट, साउथ इंडिया, तो मैंने तीन कैरेक्टरिस्टिक उस कंपनी का दिया, नंबर वन वो सीमेंट कंपनी है, नंबर टू वो लार्ज कैप है, नंबर थ्री वो साउथ इंडिया में, ठीक है, तो यू कैन अर्न अ रिटर्न ऑफ 22% इफ यू इन्वेस्ट इन दैट स्टॉक, 22% आप कमा सकते हो एक साल में, इफ यू पुट 100 इट विल बिकम 122, इट सीम्स, नाउ इफ यू आर थिंकिंग अबाउट अनदर स्टॉक, एक दूसरा सीमेंट स्टॉक, एक दूसरा सीमेंट स्टॉक है जो कि लार्ज कैप है और जो कि साउथ इंडिया है, तो इन दैट केस वो स्टॉक का बता रहा हूं, अगर वो स्टॉक बाई करते हो तो क्या होगा सुन लेना, आज से एक साल बाद तुम्हारा फोरकास्ट है दैट कंपनी विल पे अ डिविडेंड ऑफ 27, हाउ मच, 27 रुपीज डिविडेंड मिलेगा, यू बिकम अ शेयर होल्डर टुडे ना, यू विल गेट 27 रुपीज डीपीएस डिविडेंड पर शेयर, एंड यू एक्सपेक्ट द शेयर प्राइस विल बी 2040, हाउ मच,
2040 ईयर फ्रॉम नाउ, एक साल बाद शेयर का दाम 2040 होगा, उसको बेच सकते हैं और अपने को डिविडेंड मिलेगा 27. तो इन दैट केस अपने सोच रहे हैं कि इस शेयर के बदले अपने आज क्या पे करें, व्हाट शुड बी पे टुडे फॉर द शेयर प्राइस टुडे. तो ऑब्वियसली ये रेट डिस्काउंट रेट है नो डाउट, बट जिस तरह से आप निकाल रहे हो, सपोज वो पीवी नहीं पूछा है, वो पूछा है सिंस सिमिलर शेयर इज गिविंग यू 22%, देयरफॉर दिस शेयर से ऑल्सो यू शुड डिमांड 22%. सिंस अ सिमिलर शेयर इज गिविंग 22%, यू शुड डिमांड फ्रॉम दिस शेयर हाउ मच, 22%. पर ये जो इस तरह से सोचे ना, सिंस ये इतना दे रहा है तो यहां भी मेरे को इतना चाहिए, ये जो सोचने का तरीका है, इट इज व्हाट? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, बिकॉज द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टिंग इन दिस शेयर इज लूजिंग आउट द इन्वेस्टमेंट इन दैट शेयर ना. तो देयरफॉर यू विल डिमांड 22%. यार मेरा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट 22% है, मैं 22% से कम तो नहीं लूंगा. हाँ, उसका जब पीवी कर रहे हैं तो वही 22% क्या बोलेंगे? डिस्काउंट रेट. ठीक है, तो इंटरेस्ट रेट का तीन नाम है, एक है रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, एक है क्या डिस्काउंट रेट, और एक क्या है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट राइटिंग. एलओएसए इंटरेस्ट रेट इंटरप्रिटेशन, एलओएसए हो गया इंटरेस्ट रेट इंटरप्रिटेशन. इंटरेस्ट रेट इंटरप्रिटेशन इसके अंदर पॉइंट नंबर वन, इंटरेस्ट रेट इज द प्राइस ऑफ मनी. इंटरेस्ट रेट इज द प्राइस ऑफ मनी. इंटरेस्ट रेट इज द प्राइस ऑफ मनी, फुल स्टॉप. इट कैन बी इंटरप्रेटेड इन थ्री वेज. इट कैन बी इंटरप्रेटेड इन थ्री वेज. इट कैन बी इंटरप्रेटेड इन थ्री वेज. डैश नेक्स्ट लाइन, फर्स्ट एरो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न. रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न. सेकेंड एरो डिस्काउंट रेट. थर्ड एरो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. पॉइंट नंबर टू, पॉइंट नंबर टू में फर्स्ट बुलेट, गिवन द रिस्क इन्वॉल्व्ड एंड अदर फैक्टर्स, गिवन द रिस्क इन्वॉल्व्ड एंड अदर फैक्टर्स कॉमा, आई विल मेक दिस इन्वेस्टमेंट. आई विल मेक दिस इन्वेस्टमेंट. आई विल मेक दिस इन्वेस्टमेंट ओनली इफ आई गेट अ रिटर्न ऑफ, आई गेट अ रिटर्न ऑफ एटलीस्ट 14%. ये टोन लिखा ना मैंने, इंस्टेड ऑफ डिस्क्राइबिंग फालतू में रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न इन इंग्लिश लैंग्वेज, आई थॉट टू शेयर इट वाया अ टोन. यार इतना रिस्क को देखते हुए, ये सब चीजों को देखते हुए मेरे को 14% रिटर्न चाहिए. जब तुम ये बोल रहे हो, यू आर सेइंग व्हाट? रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न. तो आई वॉज ट्राइंग टू सजेस्ट द टोन ऑफ द फर्स्ट वन. करेक्ट. नेक्स्ट बुलेट इफ आई नीड 40,000 1 year from now. If I need 40,000 1 year from now,
comma, the amount I need to invest today, the amount I need to invest today equal to 40,000 divided by 1.14. 40,000 divided by 1.14, yes please. 40,000 divided by 1.14. Kya? 3508 7.7. ठीक है. तो ये जो एक मिनट, यानी ये जो 14% था यहां पे, ठीक है, लिख देते हैं डिस्काउंट रेट. एरो देके मेंशन कर देना, फर्स्ट वाले भूल गया था. ये जो 14% था ये क्या था? रिक्वायर्ड रेट. ठीक है, 14 रिक्वायर्ड रेट, 14 डिस्काउंट रेट, डिपेंडिंग अपॉन द स्टाइल इन विच, द टोनिंग इन विच वी आर यूजिंग इट. एंड थर्ड बुलेट, थर्ड बुलेट, I can earn 14% elsewhere. I can earn 14% elsewhere, comma, so I need 14% from this investment. I need 14% from this investment. I can earn 14% elsewhere, so I need 14% from this investment. ठीक है, तो यहां पे जो 14 हो गया वो क्या हो गया? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. ठीक है, तो डिलिबरेटली मैंने डिफाइन नहीं किया तीनों को, जस्ट तीनों का एक टोन और फील जनरेट किया. दैट सफिशियंट बिकॉज आई सेड इसका टेस्टेबिलिटी ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है. ठीक है, एलओएस ए का करेक्ट. सो वी शुडंट वेस्ट एनी टाइम इनटू व्हाट इज अंडरस्टूड एंड विच इज लेस लाइकली टू बी टेस्टेड. नेक्स्ट, एलओएस बी. LOS B. Okay, by the way, how many people are carrying the QM book right now? ठीक, okay. तो at least मेरे को दिख रहा है कि ज्यादातर लोग के पास है, तो अगर किसी के पास नहीं भी है तो बगल बगल से शेयर हो जाएगा. ठीक है ना, LOS B. तो यू मे जस्ट ओपन द बुक, बुक ओपन कीजिए एंड बुक में यू विल फाइंड पेज नंबर 1 में यू मे पास ऑन वन बुक टू हिम प्लीज. पेज नंबर 1 में आपको दिखा एलओएस ए टू एफ है. पेज नंबर 1 में एलओएस ए टू एफ. रिक्वेस्ट यू टू जस्ट शेयर द बुक इन केस किसी बेंच में बुक नहीं है तो आगे पीछे से शेयर कर ले. या एलओएस ए टू एफ आप लोग को दिख रहा होगा ना. तो एलओएस ए मैंने करवाया, इंटरप्रेट इंटरेस्ट रेट एज रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, डिस्काउंट रेट और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. इसका कमांड वर्ड क्या था? इंटरप्रेट. व्हाट वाज द कमांड वर्ड? यू अंडरस्टैंड, इसका मतलब इसे कोई सम्स एक्सपेक्टेड नहीं है, दे जस्ट वांटिंग टू जनरेट द फील. डू यू अंडरस्टैंड द वर्ड्स रिक्वायर्ड? ओके, एंड दिस एंड दैट. एलओएस बी, एक्सप्लेन एन इंटरेस्ट रेट एज द सम ऑफ रियल रिस्क फ्री रेट, जो मैं वर्ड यूज कर रहा था ना, and premiums that compensate investors for the frequency of compounding. ये misprinting हो गया, because and premiums that के बाद जो बाकी पार्ट है कैंसिल करो ना. premiums that के बाद जो बाकी पार्ट है LOS में कैंसिल करो. हाँ ठीक है, आपका करेक्ट हो गया होगा. ठीक है, मेरे पास जैसे जो वर्जन है उसमें एक मिनट, क्या कैंसिल कराया मैंने? मेरे पास जो बुक है उसमें लिखा हुआ है premiums that compensate investors for the frequency of compounding. अगर ये लिखा हुआ था तो कैंसिल करना है. नहीं, आपके करेक्ट लिखा हुआ है. क्या लिखा हुआ आप लोग के? प्रीमियम्स दैट कंपेंसेट इन्वेस्टर्स इन्फ्लेशन लिक्विडिटी मैच्योरिटी एंड डिफॉल्ट रिस्क. ओके, इन्फ्लेशन लिक्विडिटी मतलब जरा सा चेंज होगा, वो मिस प्रिंटिंग है पुराने बुक में, अभी नया एडिशन करेक्ट हो गया होगा हम लोग ने जो भेजा. ठीक है, तो लोग ठीक कर लेना, नो इश्यूज. मैं अभी समझा रहा हूं एलओएस भी क्या होता है. आई वाज जस्ट टेलिंग यू दैट इस तरह से एलओएस है. ठीक है, तो दीज आर दी एलओएस. कम बैक टू द कॉपी प्लीज. अब डिस्कस कर रहा हूं
बिकॉज पूरा एक्सप्लेन हुआ नहीं था उस समय. अब ठीक से सुनो पहले. डिस्कस हो रहा है, लिखना नहीं है अभी. डू नॉट राइट. कॉम्पोनेंट्स ऑफ इंटरेस्ट रेट, कॉम्पोनेंट्स ऑफ इंटरेस्ट रेट. और ये बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है इन द सेंस दैट ये हर टॉपिक में काम आएगा. ठीक है. एंड इनफैक्ट इट इज सो सरप्राइजिंग. मेरा लास्ट क्लास भी चलता रहता है ना, तभी भी कभी कभी आई हैव टू मेक यू रिमेंबर. यू रिमेंबर द फर्स्ट क्लास ऑफ टीवीएम वी डिड एंड वी हैड हाउ मेनी कॉम्पोनेंट्स. मतलब इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट एलओएस है, वेरी फंडामेंटल. लेट्स गिव ड्यू रिस्पेक्ट टू इट. कॉम्पोनेंट्स ऑफ इंटरेस्ट रेट जो है उसके लिए यू नीड टू थिंक अबाउट द रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न इंटरप्रिटेशन. कौन सा इंटरप्रिटेशन? रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न. ठीक है. तो आई सेड इंटरेस्ट रेट में नंबर वन वी हैव समथिंग कॉल्ड आरएफ रियल. आरएफ रियल फुल फॉर्म रिस्क फ्री रियल रेट ऑफ रिटर्न. रिस्क फ्री रियल रेट ऑफ रिटर्न. रियल का मतलब विदाउट इन्फ्लेशन. व्हाई विदाउट इन्फ्लेशन? बिकॉज देर इज सम इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन और देर इज नो इन्फ्लेशन. इधर देर इज नो इन्फ्लेशन. ऐसा इकॉनमी जहां पर इन्फ्लेशन नहीं है. और इवन इफ इन्फ्लेशन इज देयर, देर इज सम इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन. ठीक है ना. नंबर टू, इन्फ्लेशन प्रीमियम. व्हाट प्रीमियम? इन्फ्लेशन प्रीमियम. कि सर इन्फ्लेशन इज गोइंग टू बी देयर एंड देयर इज नो प्रोटेक्शन, सो वी विल सफर. तो आई विल डिमांड 3+5. ये 3 चल रहा था, 5 चल रहा है. नंबर 3, रिस्क प्रीमियम. रिस्क प्रीमियम. इफ देयर इज रिस्क, इफ देयर इज रिस्क, इन दैट केस वी हेट रिस्क. ठीक है. But we are ready to take risk provided there is some extra return. So risk premium is the extra return required for bearing risk. Inflation premium is the extra return required for suffering inflation risk. Okay? But if there is no inflation, there is no risk premium, then we have what? Risk-free real rate. Iska naam kya tha in dono ko mila ke? Ye one or two ko mila ke naam kya tha? Risk-free nominal rate. Risk-free nominal rate. Yaad hoga? नॉमिनल आते ही मतलब इन्फ्लेशन प्रीमियम शामिल हो गया. अगर अपने वन और थ्री को मिला देना, वन और थ्री को, तो रेट जो आएगा दैट इज रियल और नॉमिनल. वन और थ्री को मिलाएं तो रेट इज रियल और नॉमिनल. रियल इन्फ्लेशन लेना नहीं है, बट द रेट इज रिस्क फ्री और रिस्क एडजस्टेड. रिस्क एडजस्टेड. ठीक है. रिस्क एडजस्टेड. सपोज लेट मी डिनोट दिस वे, रिस्क एडजस्टेड रियल रेट. रिस्क एडजस्टेड रियल रेट. I hope it is clear. ठीक है. जो first वाला है ना risk free real rate, वो तो हर interest rate में दुनिया में आएगा. क्योंकि whenever you invest, are you sacrificing consumption? Yes. तो risk free real rate तो आना ही है, उसका तो कोई doubt ही नहीं है. ठीक है. But inflation premium आ भी सकता है, नहीं भी. Depend करता है whether अपने inflation suffer कर रहे हैं कि नहीं. Risk premium आ भी सकता है, नहीं भी. Depend करता है कि अपने risk suffer कर रहे हैं कि नहीं. यानी बाकी दोनों कंटिंजेंट है. एंड सम्स का करेक्ट होना विल डिपेंड अपॉन वेदर यू आर टेकिंग द करेक्ट रेट्स और नॉट. ठीक है. जस्ट टू इंश्योर दैट मैं पैरेलली नंबर्स बोलते रहूं, अपने अलग अलग मान रहे हैं कि ये 3 है, ये 5 है और ये 2 है. सही है. एक बार जिससे कम्युनिकेशन थोड़ा बेटर होगा. 3, 5, 2. ठीक है. तो 2 में कंफ्यूजन होगा बिकॉज 3+2 इज मेकिंग 5. 3, 5 एंड सपोज दिस इज 4. Now it's okay. 3, 5, 4. Is it okay? So what is the answer for the risk adjusted real return? 7%. Risk adjusted real. Sahi hai? And risk free nominal? 8%. Risk free real? 3%. Correct hai? Theek hai na? Okay. For the purpose of this LOS, there are 3 types of risk. मेरे को बोलना पड़ा फॉर द पर्पज ऑफ दिस एलओएस बिकॉज एट डिफरेंट प्लेसेस रिस्क इज डिफाइंड डिफरेंटली. समवेयर वी गो टू मोर ग्रैन्यूलर एंड देयर कुड बी 50 टाइप्स ऑफ रिस्क. फॉर द पर्पज ऑफ दिस एलओएस देयर आर 3 टाइप्स ऑफ रिस्क. दे आर, एक तो डिफॉल्ट रिस्क. विच रिस्क? डिफॉल्ट रिस्क. और अपने मन में यही चल रहा था अभी. रिस्क जब बोल रहा था तो मन में क्या चल रहा था? डिफॉल्ट. सेकेंड है लिक्विडिटी रिस्क. लिक्विडिटी रिस्क. और थर्ड है मैच्योरिटी रिस्क. मैच्योरिटी रिस्क. इफ वी कैन अंडरस्टैंड द सेकेंड एंड द थर्ड वन
इन अनफॉरगेटेबल फैशन, मतलब एक होता है मेरा सुन लिया आपको समझ में आ गया आप भूल गए, और एक होता है कभी जिंदगी में नहीं भूलेंगे वैसा वाला. तो इट्स अ वेरी ग्रेट एसेट फॉर टॉपिक्स एंड स्टडीज टू कम. लिक्विडिटी रिस्क एंड मेच्योरिटी रिस्क. तो आई एम ट्राइंग माई लेवल बेस्ट टू इंश्योर दैट आपके इंटरनलाइज हो जाए. लिक्विडिटी रिस्क का मतलब है द फैक्ट दैट देर इज अ लैक ऑफ लिक्विडिटी. देर इज अ LACK, lack of liquidity. We love liquidity. If liquidity is not there, I don't like it. And if I don't like it, I would demand a higher return. Why would I invest in an environment jahan pe liquidity is not there? So what is liquidity? Liquidity has two elements. Number one is speed, time. Number two is fair price. Number two is what? Fair price. If you can buy or sell, that is invest or disinvest. Number one, fatafat, turant. Number two, at fair value. At what? Fair value. In that case, we say that investment is liquid. That investment is liquid. Okay? For instance, if we will go to the stock market ka screen and open any popular stock, so in that case, the share price would be like this. Bid price, ask price. Bid price is suppose 740.2. Ask price is 740.4. Look at this gap. 740.2, 740.4. On a base of 740, the meager difference of 20 paisa is big or small? Small. 740 ka baat ho raha hai. Uspe 20 paisa ka kharcha lag bhi ja raha hai. Bahut kam hai na? Because real life mein to kuch kharche lagenge hi na transaction karne mein. ठीक है. तो इन दैट केस यहां पे इफ यू वांट टू बाय इमीडिएटली एट व्हाट प्राइस कैन यू बाय? 740.4. सम सेलर इज स्टैंडिंग, कोई खड़ा है बेचने के लिए. 740.4 अ सेलर इज रेडी टू सेल, यू कैन बाय. वो आस्क प्राइस था. क्या प्राइस था? आस्क. पैसा कौन मांगता है? जो बेचता है. तो जो बेच रहा है वो 740.4 पे बेचने तैयार है. ओके और जो खरीदने वाले वो कितने में खरीदने तैयार है? 740.2. तो आप लोग में से किसी को भी खरीदना है, यू कैन बाय एट 740.4 तुरंत. अगर दुख होगा भी तो 20 पैसे का होगा. एंड इफ यू वांट टू सेल, यू कैन सेल एट व्हाट रेट? 740.2. तो अगर बाय चांस तुम्हारे टाइम पास चढ़ा कि चलो एक बार बाई करके सेल करते देखते कैसा होता है, ठीक है, तो इन दैट केस यू कैन बाय राइट नाउ एट 740.4 एंड सेल राइट नाउ एट व्हाट? 740.2. दिस राउंड ट्रिप विल कॉस्ट यू हाउ मच? 20 पैसे. ठीक है, पर होता है ना, समझ में तो आया. मैंने क्या होता है कि सपोज कोई कुछ क्लासेस करने के बाद अपने फोन पे ही ट्रेडिंग कुछ चालू कर देगा, ठीक है, और इन दैट केस वो क्या होगा, फर्स्ट टाइम बाई करेगा फिर 2 मिनट बाद सेल करेगा, उसको 2 रुपया 4 रुपया का नुकसान होगा, पर क्या होगा, सेटिस्फैक्शन होगा यार पहली बार. ठीक है, चलो सीखे तो सही. तो इन दैट केस लेट्स अंडरस्टैंड दैट वे ओनली. तो इन दैट केस पॉइंट टू का लॉस, व्हाट आई वुड से इज दैट दिस इज अ लिक्विड स्टॉक और इलिक्विड स्टॉक. This is a liquid stock, liquid, because आप तुरंत ट्रेड कर पा रहे हो, तुरंत अभी राइट नाउ आप रुकोगे नहीं. ठीक है, तो और एट द सेम टाइम यू आर एबल टू डू एट फेयर प्राइस ना. ठीक है, जो दाम चल रहा था उसी पे. गड़बड़ कहां होता है, जहां एक स्टॉक है जिसमें यहां पे चलेगा 230 और यहां पे चलेगा 690. दी स्टॉक्स आर डेंजरस, बिकॉज इफ यू वॉन्ट टू बाय राइट नाउ यू हैव टू बाय एट वॉट? 690. इफ यू वॉन्ट टू सेल राइट नाउ यू कैन सेल एट वॉट? 230. दैट्स बैड. तो यू नो इफ यू एंटर द स्टॉक, निकलते समय नानी याद आ जाएगा, है ना. या इफ यू सेल द स्टॉक एंड यू वांट टू बाय इट लेटर ऑन, बहुत प्रॉब्लम है इसमें एंटर करना, ऑफलोड करना. दिस इज लैक ऑफ लिक्विडिटी. तो लिक्विडिटी मतलब क्या, आप फटाफट कर सकते हो और फटाफट फेयर दाम पे कर सकते हो. तो इन दैट केस वी कॉल इट व्हाट? लिक्विड. द बेस्ट एग्जांपल ऑफ एन इलिक्विड एसेट इज रियल एस्टेट. व्हाट? रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज. प्रॉपर्टी मार्केट इज लेस लिक्विड. तो स्टिल बी समथिंग, there is a real estate company, there is a real estate company, okay, real estate company hai jiska stock bazaar mein trade ho raha hai. Uske bajaye there is a real estate, any property, ekdam alag cheez ho gaya. Real estate company matlab company which is doing real estate business, uska share bazaar mein trade ho raha hai. If you buy the share of the company, you become a part owner of the company's business, of the company's assets and future profits, and that business is dependent upon real estate. ठीक है ना. Instead, अगर तुमको real estate में इतना ही मन आ रहा है तो real estate buy कर लो. ठीक है, let's assume for a moment that
ये जो रियल एस्टेट है ये एग्जैक्टली वही रियल एस्टेट है जो ये रियल एस्टेट कंपनी के पास है. लेट्स अज्यूम हाइपोथेटिकली कि रियल एस्टेट कंपनी सा जो जो प्रॉपर्टीज दे रखा है ना यहां वहां, एग्जैक्टली वही प्रॉपर्टीज आप अलग से बाई कर सकते हो. एंड वी आर अज्यूमिंग दैट यू आर अ सुपर रिच पर्सन बिकॉज इतना सारा प्रॉपर्टीज बाई करने का पैसा कहां से आएगा. ओके फर्स्ट वाला तो ठीक है, यू आर बाइंग अ शेयर 200 रुपए का, बट वो जो सेकंड पार्ट बोल रहा हूँ बहुत बड़ा बात बोल रहा हूँ, प्रॉपर्टी स्प्रेड अक्रॉस द कंट्री और स्प्रेड अक्रॉस द वर्ल्ड, यू विल रिक्वायर बिलियंस ऑफ मनी टू बाय इट. लेट्स अज्यूम यू हैव इट. तो इन दैट केस अगर ऐसा है तो उस केस में रियल एस्टेट कंपनी रियल एस्टेट प्रॉपर्टी दोनों में से अपने को मानी जब वो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न का बात हो रहा है, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न दोनों में सेम या अलग, किस में ज्यादा? रियल एस्टेट में ज्यादा. बिकॉज अगर मैं रियल एस्टेट स्टॉक बाई करता हूं तो मेरे को पता है मैं 2 मिनट बाद बेच पाऊंगा. इफ आई बाई द स्टॉक एंड आई चेंज माई माइंड आफ्टर 2 मिनट्स आई विल सेल इट, देयर इज नो इश्यू, इट्स ट्रेडेड. बट इफ आई बाय द प्रॉपर्टीज आई विल नॉट बी एबल टू सेल, आई विल गेट स्टक अप. अंडरस्टूड? इफ यू बाय अ ब्यूटिफुल पेंटिंग, सपोज आपको पेंटिंग्स में इंटरेस्ट आ गया है कि यार तुमने सुना कोई अंकल खरीदे थे पेंटिंग 20 साल पहले और आज उस 20 साल के बाद उस पेंटिंग का दाम करोड़ों ही बेचे, ठीक है, तुमको भी लग गया सनक, ठीक है. तो इन दैट केस यू बाय अ पेंटिंग, द प्रॉब्लम इज दैट बाय तो कर लो पेंटिंग, ठीक है ना, अब उसको बेचने में प्रॉब्लम होगा तुमको. तो दैट्स लिक्विड और इलिक्विड? इलिक्विड. सो मन में जब रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न सोचते हैं ना तो क्या होता है वो? ज्यादा. बिकॉज रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न विल कंप्राइज ऑफ लिक्विडिटी प्रीमियम. क्या? लिक्विडिटी. यानी यहां पर रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न सपोज 18% है, यहां पर रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न होगा सर 18 प्लस LP. प्लस वॉट? LP. What is LP? Liquidity premium. Liquidity premium is the premium for enjoying liquidity or for suffering liquidity. Sorry, suffering liquidity. Wrong word. Suffering the lack of liquidity. Suffering the lack of liquidity. ठीक है ना? कि liquidity नहीं है sir, मेरे को ज़्यादा चाहिए. तो I want 22%. Otherwise, I will not buy the property. तो property market में returns ज़्यादा चाहिए होता है किसी को भी. Because of illiquid nature. ठीक है तो? ठीक. मैं अपने आप डिफाइन कर दूंगा, डोंट वरी अबाउट इट. मैच्योरिटी रिस्क, उसके लिए आई नीड सम हेल्प ऑफ योर्स. ये 0 है, ये 1 है, यहां पे 1000 खड़ा है, उस 1000 का प्रेजेंट वैल्यू यहां निकालना है. व्हाट इज द मैथ? प्रेजेंट वैल्यू इक्वल टू व्हाट? 1000 डिवाइड बाय 1 प्लस R. 1000 डिवाइड बाय 1 प्लस R. ओके, इफ दिस इज नॉट ईयर 1, दिस इज ईयर 10. 10 साल बाद 1000 मिलने वाला है. आई नीड योर हेल्प प्लीज. 10 साल बाद 1000 मिलने वाला है, तो प्रेजेंट वैल्यू इज 1000 डिवाइड बाय 1 प्लस R पावर 10. 1000 डिवाइड बाय 1 प्लस R पावर 10. जनरली ऐसा होगा ही नहीं कोई अपने में से, बट अगर फिर भी कोई ऐसा होना जिसको बोले सर पता नहीं वो जो आप डिवाइड करते हैं ना वो नेचुरली समझ में नहीं आता, बाय चांस ऐसा हो जाए किसी के साथ, यू जस्ट रिक्वायर अ 1 मिनट का डायवर्जन. इफ यू आर इन्वेस्टिंग एक्स राइट नाउ, आफ्टर 1 ईयर यू वॉन्ट एक्स इंटू 1 प्लस R, आफ्टर 2 ईयर्स एक्स इंटू 1 प्लस R इंटू 1 प्लस R, आफ्टर 10 ईयर्स एक्स इंटू 1 प्लस R पावर 10, बिकॉज R तो एनुअल रिटर्न है. तो आपको x के बदले 10 साल बाद क्या चाहिए? x into 1 प्लस R पावर 10, एंड दैट इज इक्वल टू 1000. सो व्हाट इज x इक्वल टू? दिस गोज डाउन. आई होप इट्स ओके. जिनके नेचुरल था कोई इश्यू ही नहीं है, डोंट थिंक अबाउट ऑल दिस, ठीक है. पर अगर कोई अटकता है कि सर डिवाइड समझ में नहीं आता है तो प्लीज इधर से सोच लीजिए, ठीक है ना. 1000 बाय 1 प्लस R पावर 10, सही है, ठीक है. अब एक बार मैच्योरिटी रिस्क प्रीमियम को थोड़ा सा फ्लुएंटली बताने के लिए कैलकुलेटर का हेल्प लेते हैं. अपने कैलकुलेटर पे जा रहे हैं, सब जन कैलकुलेटर खोल लो. जिनके पास नहीं है वो लोग अगल बगल में अगर थोड़ा सा जस्ट शेयर कर पा रहे हैं माने देखने वाइज तो बेटर रहेगा. जस्ट 1 सेकेंड. ओके, सो डाइवर्जन हो रहा है इनटू कैलकुलेटर. ओके, पे अटेंशन. सो कैलकुलेटर में जैसे नॉर्मल एडवांस्ड कैलकुलेटर्स में होता है, एवरी की इन द कैलकुलेटर हैज 2 फंक्शंस, वन विच इज प्रिंटेड ऑन इट, द अदर विच इज प्रिंटेड अबव इट. जैसे 5,
जैसे सपोज बेटर है, जैसे डेटा दिया हुआ है सपोज ये आपका सेवन नहीं, सपोज एक डेटा है एन के बगल में आई बाय वाई दिखा, थर्ड रो सेकंड कॉलम, एन के बगल में आई बाय वाई, वाई बाय वाई इंटरेस्ट रेट है, क्या है वो इंटरेस्ट रेट, और उसके ऊपर क्या है पी बाय वाई, ओके वो पीरियड्स पर ईयर है, जैसे वो सब होता है ना कंपाउंडेड 4 times a ईयर, कंपाउंडेड 2 times a ईयर, सेमी एनुअली, वो सब के लिए. तो एवरी बटन हैज टू functions, वन इज ऑन इट, द अदर इज अबव इट. टू यूज द फंक्शन अबव इट यू हैव टू प्रेस व्हाट सेकंड, ठीक है, यू हैव टू प्रेस व्हाट सेकंड. फॉर एग्जांपल कोई बताना तो इजी फिगर पूछता हूं, क्या पता बिकॉज प्लस टू में किया इसलिए, व्हाट इज 5p2, 5p2, यस प्लीज, कोई मैंने ग्रीक लैटिन नहीं बोला है, जिनको आता है क्या हर्ज बताने में, 5p2, 5p2 परमुटेशन का बात हो रहा है ना, तो 5p2 इज द परमुटेशन ऑफ 5 डिफरेंट थिंग्स टेकन 2 एट अ टाइम, ठीक है. तो व्हाट फॉर्मूला डू यू अप्लाई एट प्लस टू, फॉर्मूला बोलो मेरे को, फैक्टोरियल 5 डिवाइड बाय फैक्टोरियल, ये कॉम्बिनेशन ही है, परमुटेशन है, एन माइनस आर, तो वही तो फैक्टोरियल 3 होगा ना, एन पी आर इज व्हाट, फैक्टोरियल एन डिवाइड बाय फैक्टोरियल एन माइनस आर, ओके. वैसे कोई बैठे हुए चिंता नहीं करें अभी, ओ ये सब है क्या, नहीं है ये सब, डोंट वरी, बहुत इजी है, ठीक है. बट ऐसे ही मैं तो बिकॉज आई एम एड्रेसिंग एन ऑडियंस जो करके आए हुए होंगे, तो आई जस्ट थॉट टू आस्क. तो ये 5 factorial by factorial 3, तो दिस इज एक्चुअली 5 into 4, व्हाट इज इट, 5 into 4, बिकॉज फैक्टोरियल 3 तो कट ही जाएगा, व्हाट इज इट 20. कैलसी से निकाले अपने एक बार, जिससे सेकेंड फंक्शन को ऑपरेट, तो कैलसी में एनपीआर दिखा गया कहीं पे, परमुटेशन कहां दिखा, माइनस, माइनस वाले बटन के ऊपर लोगों को एनपीआर दिखा है, बाकी लोग को भी दिख गया होगा, ठीक है. तो इन दैट केस उससे निकालते हैं अपने, चलो करते हैं 5, उसके बाद सेकंड, उसके बाद वो माइनस वाला बटन, और उसके बाद 2 इक्वल टू 20, ठीक है. 5p2 इज व्हाट 20, व्हाट वी डिड, एक बार वापस से करें, 5 सेकंड माइनस वाला बटन 2 इक्वल टू 20, इज इट ओके. तो सेकंड के बाद वो जब एनपीआर ऑपरेट किए तो वो एक्शन में आ गया. खैर डाइवर्ट करता हूं, सुनना, 1000 को अपने एक साल पीछे टाने थे 8% से, और 925 आंसर आया था, याद है क्या, 1000 को 8% से पुल किए थे. व्हाट वाज 1000, पीवी और एफवी, एफवी, सर्च फॉर द एफवी का बटन, देखा आपको डिवाइड के ऊपर एफवी, और पीवी का बटन उसके बगल में है, पीवी बगल के बगल में पीवी, इंटरेस्ट रेट का बटन पीवी के बगल में है, और एन का बटन उसके बगल में है, यानी वो जो रो है थर्ड वाला रो, वो पूरा टाइम वैल्यू ऑफ मनी का रो है, द थर्ड वाला रो इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस, वो टाइम वैल्यू ऑफ मनी का रो है, उस पर जो पीएमटी अभी तक किए नहीं, वो एन्यूटी होता है, क्या होता है, एन्यूटी भी नाम सुना होगा प्लस टू में डेफिनेटली, ठीक है ना. तो वो उसका रो है, इसको ऑपरेट करने के लिए सबसे पहले, ठीक है, एफबी के ऊपर क्या लिखा हुआ है, सीएलआर टीवीएम, क्या लिखा हुआ है, सीएलआर टीवीएम, मतलब अगर आपने कोई पुराना कैलकुलेशन किया होगा तो प्लीज उसको हटा दीजिए. तो एक बार सेकंड और एफबी प्रेस करो, सेकंड एफबी, यू विल फील लाइक कुछ हुआ नहीं, पर बेसिकली क्या अंदर में कुछ हुआ हुआ था तो हट गया, ठीक है. तो इन दैट केस 1000 प्रेस करते, 1000 एफबी, 1000 के बाद एफबी कर दिए, उसके बाद 1n, बिकॉज एक साल था आपने उस सब में, 1n एक साल का था वो, 1n, उसके बाद 8i by y, उसके बाद एकदम लेफ्ट टॉप में सीपीटी दिख रहा है, सीपीटी माने कंप्यूट, तो सीपीटी पीवी, सीपीटी पीवी, पीवी क्या आया, 925.92, ये आया ना, माइनस में आया, माइनस मतलब बोलना चाह रहा है तेरे को 1000 चाहिए तो 925 पॉकेट से निकाल, इनफ्लो आउटफ्लो ना, यू सेट 1000 पॉजिटिव, तो इन दैट केस पीवी तो नेगेटिव आएगा, टू गेट 1000 यू हैव टू पे 925, आप 1000 को नेगेटिव डालते तो इसका मतलब था 1000 चुकाना है, तो अभी कितना लें, तो 925 लेंगे, तो कैलकुलेटर तो ऐसे ऑपरेट हो रहे, सीईसी में आओ, सीईसी एकदम लेफ्ट बॉटम में जो है सीईसी, आप लोग के कैलकुलेटर में कितना डेसिमल प्लेस आया हुआ है, 2, सब जन के 2 आया हुआ है, किसी के 3-4 आया हुआ होगा,
डेसिमल प्लेस चेंज करना पड़ता है अकॉर्डिंग टू मल्टीपल चॉइस. किसी किसी मल्टीपल चॉइस आंसर में डेसिमल प्लेस ज्यादा चाहिए और जिसमें कम चाहिए उसमें क्यों गंदा रखे स्क्रीन को. तो अकॉर्डिंगली डेसिमल चेंज करने के लिए वी गो टू सेकेंड फॉर्मैट. सेकेंड फॉर्मैट का बटन एकदम नीचे है डेसिमल का, देखा सेकेंड फॉर्मैट. होप सबको दिख रहा होगा. जिनके पास भी कैलसी नहीं है वो लोग थोड़ा सा अगल बगल में देखते हैं, वैसे बोर्ड पे भी दिख रहा है सेकेंड फॉर्मैट. तो मेरा डेसिमल प्लेस 4 है, ठीक है ना. तो इन दैट केस आई कैन चेंज, लेट्स चेंज इट टू 3. आप लोग 3 चेंज कर लो, 2 था ना आपका, 3. उसके बाद एंटर, एंटर एकदम ऊपर में है, एंटर ऊपर में है ना, सी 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 सी. अब क्या है 0.000, 3 डेसिमल प्लेस पे सारे सम होंगे. तो हाउ डू यू चेंज द डेसिमल प्लेस, सेकेंड फॉर्मैट, सेकेंड फॉर्मैट, ठीक है ना. अब मेरे हेल्प के बिना, मेरे हेल्प के बिना अपने आप प्लीज एक मिनट, टाइम वैल्यू मनी को क्लियर कैसे करते हैं. सेकेंड क्लियर टीवीएम, सेकेंड क्लियर टीवीएम याद होगा, सेकेंड एफवी का बटन. हाँ सुनना क्या करना है तुम लोग को. 1000 का बॉन्ड है 10 साल का, 1000 का बॉन्ड है 10 साल का और 12% डिस्काउंट रेट है, 12 डिस्काउंट रेट है, उसका प्राइस बताओ. डू इट प्लीज. 1000 का बॉन्ड है 10 साल का, 10 साल बाद 1000 है, 12% डिस्काउंट रेट है, उसका प्राइस बताओ. बाकी लोग भी कर लो. 1000 का बॉन्ड है, 1000 10 साल बाद है, 12% पे डिस्काउंट रेट पे उसका प्रेजेंट वैल्यू बताना है. एक मिनट, बाकी लोग जो कर लिए वो लोग तो करें. अलग अलग आंसर्स लोग बोल रहे हैं, विच इज सरप्राइजिंग. 321 इज द करेक्ट आंसर. यू मे जस्ट रीडू इट वंस अगेन. इंटरैक्शंस आर एडवाइजेबल. अगर आप लोग इंटरैक्ट कर रहे हो तो बहुत बढ़िया रहेगा ये सब करते हुए, ठीक है ना. आपका आया, यू गॉट द फिगर 321. वहां पे लास्ट बेंच आप लोग का आया, नहीं आ रहे. यहां पे तुम लोग का फर्स्ट बेंच आ रहे, नहीं आ रहे, ठीक है. ओके साथ में करें, साथ में करते हैं. सेकेंड क्लियर टीवीएम मेरे साथ करें प्लीज, सेकेंड क्लियर टीवीएम. अब 1000 एफवी, ठीक है. 12 आई बाय वाई, 12% को 12 डालना है, 0.12 नहीं डालना है. कैलकुलेटर स्मार्ट है, वो समझता है इंटरेस्ट डाला है परसेंट ही होगा, उसको ज्यादा समझाने की कोशिश मत करो, ठीक है. एंड 10n. अब सीपीटी पीवी आया. अब देखो आया क्या, क्या आया. अब 321 आप लोग का नहीं आया, वहां पे लास्ट बेंच अब आ गया, यहां पे आप लोग का नहीं आया ना केवल, ठीक है. मेरे साथ नहीं कर रहे, मेरे ख्याल से मेरे पूरे कंप्लीट होने के बाद चालू किए करना, ठीक है. 321 आया, क्या आया 321, ठीक है. ओके एक मिनट, 5000 फेस वैल्यू का बॉन्ड है, 5000 फेस वैल्यू का बॉन्ड, 4 साल का मेच्योरिटी, 11% इंटरेस्ट रेट है, प्रेजेंट वैल्यू निकालो. 5000 चार साल 11%, डू इट. 5000 चार साल 11%, 5000 चार साल 11%, 3293, ठीक है. अपने सामने ये लोग को एक बार हेल्प करो प्लीज, हाँ पीछे से हेल्प लो, दिखाओ कैलकुलेटर, हेल्प लो पीछे से. 3293 आ रहा है शायद, आ रहा है तुम्हारा रेट, बोला था 11% 4 years 5000 फ्यूचर वैल्यू. ठीक है मैं यहां पे एक बार कर दे रहा हूं, 5000 एफवी और क्या था 4n 11 आई बाय वाई सीपीटी पीवी 3293.655 ये आया. हो गया, समझ में आ गया, क्या मिस्टेक हो रहा था. ओके ठीक है, सो 3293 आया. नाउ कैलकुलेटर मैंने
जरा सा बताया, इनफैक्ट बताया ही नहीं है मान लेना. आई एम अज्यूमिंग दैट मैंने कैलकुलेटर कुछ नहीं बताया, बिकॉज सीपीटी माने कंप्यूट, ठीक है, सीए फाउंडेशन वाला नहीं है, ठीक है, कंप्यूट. तो जब भी वो बता रहे ना ये निकालना है, तो सीपीटी पीवी ऐसे बोलना तो पड़ता है ना भाई, क्या चाहिए. ओके हाँ, तो व्हाट आई वाज सेइंग इज दैट, एक मिनट, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है. मेरे आज मेरा टारगेट कैलकुलेटर नहीं था और ना है, तो बिकॉज ऑफ विच अगर मैंने कैलकुलेटर को जरा सा भी टच किया है उसके कारण कोई प्लीज कैलकुलेटर का असेसमेंट नहीं करे कि सर आपने पूरा नहीं बताया. आई हैव नॉट स्पोकन एनीथिंग, मैं मान रहा हूं जीरो पे खड़ा हूं, ठीक है. तो अपने अभी मेन ट्रैक कंप्लीट करते जो चल रहा था. नाउ जो चल रहा था वो ये कि आई वॉन्टेड टू एक्सप्लेन टू यू मेच्योरिटी रिस्क प्रीमियम. क्या मेच्योरिटी रिस्क प्रीमियम? उसके लिए एक बार कैलकुलेशन मत करना और केवल सोचना, इफ देर इज अ 10 ईयर बॉन्ड देर इज अ 4 ईयर बॉन्ड, 10 ईयर बॉन्ड एंड 4 ईयर बॉन्ड, ठीक है, बोथ हैव अ फेस वैल्यू ऑफ 1000. सो द प्राइस ऑफ द 10 ईयर बॉन्ड इज 1000 डिवाइड बाय 1 प्लस आर पावर वॉट 10. द प्राइस ऑफ द 4 ईयर बॉन्ड इज 1000 डिवाइड बाय 1 प्लस आर पावर 4. लेट मी राइट दिस एज पी ए, लेट मी राइट दिस एज पी बी. आई होप इट्स ओके, ठीक है ना. विच प्राइस इज हायर? यस प्लीज, विच प्राइस इज हायर? पी बी, ऑब्वियस है. 1000 को केवल 4 साल पीछे टर्न रहे हो, यू आर डिस्काउंटिंग ओनली 4 ईयर्स. उस पर तो 1000 को 10 साल पीछे टर्न रहे हो, उसका सारा जूस निकल जाएगा, ठीक है, 10 ईयर्स वाले का. कहीं कहीं मेरे को हट के दूसरा डायलॉग देना पड़ता है, क्या करें, बहुत फॉर्मेलिटी में आ जाते ना. तो इन दैट केस पीए पीबी दिख रहा है आपको, पीबी क्या आएगा? ज्यादा. पीए क्या आएगा? कम. नाउ मेन क्वेश्चन, ठीक से सुनना. अगर अपने सपोज आर को 8% पुट किए, ठीक है ना, और आपने प्राइस निकाल लिया, प्लीज एक बार निकालना मत बिकॉज इंटरप्शन हो जाएगा. 8% से प्राइस निकाल लिया, आंसर आ गया. इंटरेस्ट रेट जो मेरा डायलॉग था आज क्लास के शुरू में, इन अ डीरेगुलेटेड एनवायरमेंट इज डिटरमाइंड बाय व्हाट? डिमांड एंड सप्लाई. तो इंटरेस्ट रेट रिमेन्स कॉन्स्टेंट और इट कीप्स ऑन चेंजिंग, चेंजिंग बिकॉज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज नॉट फिक्सिंग इंटरेस्ट रेट. इंटरेस्ट रेट कीप्स ऑन चेंजिंग. तो इंटरेस्ट रेट इफ इट चेंजेस टू 8.1%, 8.1%, तो कैलसी में करना मत अभी, आपने 8 के बदले 8.1 आई बाय वाई डाले. इसका मतलब वो जो 1000 1.08 से पुल हो रहा था, अब 1.081 से पुल हो रहा है. वो ज्यादा रेट से पुल हो रहा है या कमती रेट से पुल हो रहा है? ज्यादा. आई होप पुल वर्ड इज ओके विथ यू. टर्न रही तो है. तो इन दैट केस इस बार जो पीए पीबी का दाम आएगा वो ज्यादा आएगा या कम आएगा? कम आएगा. यू आर डिस्काउंटिंग इट मोर. 8.1% का इफेक्ट हटा रहे हैं. यू कैन सी द मैथ ऑल्सो. नीचे में 1.08 के बजाय 1.081 से डिवाइड करें, ज्यादा से डिवाइड करें तो आंसर तो कम आएगा ही. एनी लॉजिक, बट लॉजिक इज बेटर. मैथ के बजाय लॉजिक सोचे तो बेटर. सर वी आर पुलिंग, वी आर रिमूविंग 8.1% का इफेक्ट, द प्राइस वुड बी वॉट? लोअर. द इंग्लिश इज बेटर देन द मैथ. दोनों का प्राइस गिरेगा, दोनों का प्राइस गिरेगा. किसका प्राइस ज्यादा गिरेगा? ए का प्राइस ज्यादा गिरेगा. ज्यादातर लोगों के मुंह से सुनाई दिया जो कि करेक्ट आंसर है. ए का प्राइस ज्यादा गिरेगा क्यों? पावर 10, पावर 10. वो जो 1.08 पावर 10 था, 1.081 पावर 10 हो गया. दूसरा वाला 1.08 पावर 4 था, 1.081 पावर 4 हो गया. पावर 4 और पावर 10, यू कैन अंडरस्टैंड, जो अंदर में चेंज हुआ वो पावर 10 करने से इफेक्ट ज्यादा आया. रिस्क मीन्स वॉलेटिलिटी, रिस्क मीन्स वॉलेटिलिटी. तो इन दैट केस विच बॉन्ड इज मोर वॉलेटाइल, बॉन्ड ए और बॉन्ड बी? ए इज मोर वॉलेटाइल. इफ इंटरेस्ट रेट चेंजेस, प्लीज अंडरस्टैंड 1000 कैनॉट चेंज. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कसम खाया आपको 1000 देगा, 1000 इज 1000, इट कैनॉट चेंज, ठीक है. तो पर इंटरेस्ट रेट जो नीचे टालने वाला रेट है ना, वो हर मोमेंट चेंज हो रहा है बाजार में, हर मोमेंट चेंज होता है. ओके, बॉन्ड प्राइसेस चेंज लाइक स्टॉक प्राइसेस. किसका प्राइस ज्यादा तेजी से चेंज होता है? बॉन्ड ए. बिकॉज बॉन्ड ए में जब भी रेट चेंज हो रहा है उसका पावर क्या पड़ रहा है? 10. बॉन्ड बी में जब भी रेट हो रहा है पावर क्या पड़ रहा है? 4. इन शॉर्ट, विच बॉन्ड्स आर मोर वॉलेटाइल, लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स और शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स? लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स आर मोर वॉलेटाइल, लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स आर मोर. ऑफकोर्स इस पे टाइम स्पेंड करने के लिए अपने 8 पे, 8.5 पे, 7.5 पे चेक कर सकते हैं, करा दूंगा, नो इश्यूज. बट एक बार समझे तो विदाउट फिगर्स कि सर लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स में वो जो पावर है ना वो इतना ज्यादा होता है कि रेट चेंज होने से इफेक्ट क्या आता है ज्यादा. यू आर सपोज टू बी अ रिस्क लवर और अ रिस्क एवर्स पर्सन. रिस्क एवर्स, एवरीबडी इज रिस्क एवर्स, वी हेट रिस्क.
Given a choice between a long-term bond and a short-term bond, which one would you prefer? Short-term. That's risky. Long-term is more risky. It's more volatile. More volatile. Therefore, I will buy a long-term bond only if I get what? Higher return. That extra return that you demand from a long-term bond is known as maturity risk premium. Kya? Topic tha maturity risk. Maturity risk comes from the word maturity. तो मैच्योरिटी समझाना चाह रहा था कि जो भी लॉन्ग टर्म है वो ज्यादा वॉलेटाइल है, जो शॉर्ट टर्म है वो कमती वॉलेटाइल है. तो हम ज्यादा वॉलेटाइल में क्यों जाएंगे? हम तो तभी जाएंगे जब मेरे को रिटर्न क्या मिलेगा? ज्यादा. ठीक है, तो वो एक्स्ट्रा रिटर्न को बोलते हैं मैच्योरिटी रिस्क प्रीमियम. तो तीन वर्ड था, एक है डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम. मतलब सर, एक बार डायरेक्टली ट्राई कर रहा हूं, क्या पता पिकअप हो जाए तुम लोग का. एक ट्रिपल ए कंपनी है और एक डबल बी कंपनी है. एनी व्यू? एनीबडी? रेटिंग, क्रेडिट रेटिंग का बात कर रहे हैं. एक ट्रिपल ए कंपनी है. ट्रिपल ए कंपनी, ट्रिपल ए सुनने से क्या लगा? हाई रेटिंग या लो रेटिंग? हाई रेटिंग, टॉप क्लास रेटिंग. ट्रिपल ए कंपनी, वर्चुअली नो चांस ऑफ डिफॉल्ट. पैसा मारने का चांस वर्चुअली नेग्लिजिबल है. ठीक है, तो डबल बी कंपनी, देयर इज अ चांस ऑफ डिफॉल्ट. ठीक है, तो इन दैट केस दोनों बॉन्ड में से विच बॉन्ड वुड यू प्रेफर? ट्रिपल ए. बट वी आर रेडी टू गो फॉर डबल बी, प्रोवाइडेड वी गेट वॉट? हायर रिटर्न. That higher return is default risk premium. That extra return is what? Default risk premium. ठीक है? Which bonds do not have default risk premium? Government bond. AAA can default. AAA can default. Company है ना, चाहे जो भी AAA हो, default तो कर ही सकता है, chance कम है. पर sovereign bonds, which bonds? Sovereign, जिसको बोलते हैं treasury bonds, cannot default. तो उनमें default risk is what? Nil, zero. But companies में default risk is there. कितना डिफॉल्ट रिस्क? डिपेंडिंग अपॉन द क्रेडिट रेटिंग. डिपेंडिंग अपॉन द क्रेडिट रेटिंग. ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट का फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए क्रेडिट रेटिंग इज ट्रिपल बी. इंडियन गवर्नमेंट का, माने इंडिया जो बॉन्ड इश्यू कर रहा है, इंडियन गवर्नमेंट, एंड इफ अ यूएस पर्सन इज बाइंग द बॉन्ड, ठीक है, द क्रेडिट रेटिंग इज ट्रिपल बी, विच मीन्स ऊपर से चालू होता है ट्रिपल ए, उसके बाद होता है डबल ए, उसके बाद होता है ए, उसके बाद होता है ट्रिपल बी. Okay, we are in the fourth level of the rating as far as India is concerned. ठीक है, तो ट्रिपल बी रेटिंग है, मतलब फॉरेन इन्वेस्टर्स डू नॉट लुक एट इंडिया, ठीक है, विथ दैट लेवल ऑफ रिस्पेक्ट. ऑल दो जब रिस्पेक्ट का बात ही आ गया तो पाकिस्तान को तो सी में होगा. ठीक है ना, मैंने अपने इतना अपने आप को बेइज्जती नहीं करे. ठीक है, व्हाटएवर. तो ट्रिपल बी रेटिंग है, तो रेटिंग सबका होता है, कंट्रीज का, कंपनीज का, सबका. वील हैव अ लॉट ऑफ डिस्कशन ऑन रेटिंग्स, इट्स वेरी मच इन द करिकुलम. ठीक है, रेटिंग्स. सो डिफॉल्ट रिस्क का फील आ रहा है कि सर अगर कहीं डिफॉल्ट हो सकता है, मेरे को ज्यादा रिटर्न चाहिए. आई डोंट नीड द इंग्लिश लैंग्वेज डेफिनेशन, प्लीज अंडरस्टैंड. आई जस्ट नीड द फील कि डिफॉल्ट रिस्क, हाँ, पैसा मार लिया तो उसके बदले ज्यादा रिटर्न चाहिए. लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम, अगर कोई चीज लेस लिक्विड है, अगर कोई चीज लेस लिक्विड है, तुरंत उसको बेच नहीं सकते या फेयर प्राइस बेच नहीं सकते, तो वो खराब है. मैं वो तभी बाई करूंगा जब मेरे को क्या मिलेगा? ज्यादा रिटर्न. कोई चीज लॉन्ग टर्म है, क्या है? लॉन्ग टर्म. ठीक है, तो लॉन्ग टर्म है तो उसपे कौन सा रिस्क है? मैच्योरिटी. तो आई वॉन्ट अ हायर रिटर्न. ठीक है, तो मैच्योरिटी रिस्क प्रीमियम. सबसे ज्यादा लिक्विड, ओके, द मोस्ट लिक्विड थिंग, मनी तो है ही, वो तो ठीक है, वो मनी को ही तो इन्वेस्ट करने का बात हो रहा है. द मोस्ट लिक्विड फाइनेंशियल एसेट इज शॉर्ट टर्म ट्रेजरी सिक्योरिटी. क्या बोला? शॉर्ट टर्म ट्रेजरी सिक्योरिटी. ट्रेजरी सिक्योरिटी, अगर यहां पे देखो, शॉर्ट टर्म ट्रेजरी सिक्योरिटी में फर्स्ट वर्ड क्या है? शॉर्ट. कौन सा रिस्क गया? मैच्योरिटी रिस्क प्रीमियम नहीं चाहिए. यू कांट डिमांड मैच्योरिटी रिस्क प्रीमियम. शॉर्ट टर्म बोल रहा हूं, 90 डे T-bill. 90 डे लैंग्वेज था 90 डे T-bill. टी का फुल फॉर्म ट्रेजरी. एक 90 दिन का ट्रेजरी बिल, ओके, 90 दिन में गवर्नमेंट पैसा वापस देगा. तो 90 दिन में वो जो पावर है ना, पावर, अगर पावर करते तो होता 1000 डिवाइड बाय 1 प्लस R पावर 0.25, करीबन 1000 डिवाइड बाय 1 प्लस R पावर 0.25 ना, 90 दिन इज 1/4 ऑफ ईयर मोरलेस. तो इन दैट केस R को छूने से पावर में जोर ही नहीं है. Can you see 1 plus R power 0.25 करने से सुस जा रहा है वो. ठीक है, if you do 1.08 to the power half, it becomes around 1.019. 8% का इफेक्ट becomes 1.9%. तो ज्यादा जोर नहीं है, तो मेच्योरिटी रिस्क इज नॉट देयर. ट्रेजरी है, डिफॉल्ट रिस्क इज देयर और नॉट देयर? नॉट देयर. और सॉरी, शॉर्ट टर्म और ट्रेजरी है तो डिफॉल्ट रिस्क इज नॉट देयर.
लिक्विडिटी सबसे ज्यादा होता है ट्रेजरी में, लिक्विडिटी सबसे, तो लिक्विडिटी रिस्क इज ऑल्सो नॉट देयर. तो ना डिफॉल्ट, ना लिक्विडिटी, ना मेच्योरिटी. तो इससे आपको कौन सा रिटर्न चाहिए? पूरा नाम रिस्क फ्री नॉमिनल. रियल क्यों? मैंने बोला क्या इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड? मैंने तो बोला नहीं इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड. जब नहीं बोला इसका मतलब क्या है? इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड नहीं है. रिमेंबर, कोई चिल्ला के बोलने वाला नहीं है. ध्यान रखना, कौन बोलेगा ध्यान रखना? बोलने का जरूरत नहीं, ध्यान रखना. नॉर्मल बोला ना, जब बोलेंगे तब जाके बेंच पे उठना है. हाँ, इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड बोला है, ठीक है. इट्स अ नॉर्मल बॉन्ड, वील सफर इन्फ्लेशन. तीन महीना में इन्फ्लेशन हो गया, सहना पड़ेगा. वी वॉन्ट रिस्क फ्री नॉमिनल रेट, रिस्क फ्री नॉमिनल रेट, ठीक है. देयर इज अ बॉन्ड बाय द नेम ऑफ TIPS, टिप्स. इसका फुल फॉर्म है ट्रेजरी इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड सिक्योरिटी. क्या नाम है? ट्रेजरी इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड सिक्योरिटी. एक तो ये ट्रेजरी है, ट्रेजरी सुनते ही डिफॉल्ट नहीं हो सकता है, और लिक्विडिटी भी हाई है, लिक्विडिटी भी हाई है. तो आपको डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम और क्या बोलते हैं, लिक्विडिटी प्रीमियम नहीं चाहिए. अब डिपेंडिंग ऑन द मेच्योरिटी, हो सकता है मेच्योरिटी प्रीमियम चाहिए, अगर ये लॉन्ग टर्म है तो चाहिए, वरना नहीं चाहिए. और इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड है तो इस पर तो इन्फ्लेशन प्रीमियम भी नहीं चाहिए. वी डोंट वॉन्ट इन्फ्लेशन प्रीमियम, वी वॉन्ट रियल रिटर्न. वॉट रिटर्न? रियल, ठीक है. तो ये सारे कॉम्पोनेंट्स ऑफ रिटर्न थे. आई एम राइटिंग नाउ सिप्स, CIPS. एनी फुल फॉर्म? कॉर्पोरेट इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड सिक्योरिटी. क्या? कॉर्पोरेट इन्फ्लेशन. कॉर्पोरेट के आते ही दो चीज डूब गया. क्या क्या? डिफॉल्ट और लिक्विडिटी. पैसा मार सकता है, और उसके अलावा इसका ट्रेडिंग ठीक से नहीं होगा. ओके, बायर सेलर अच्छे से मिलेगा नहीं. तो आई वॉन्ट डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम, आई वॉन्ट वॉट? लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम. मेच्योरिटी के बारे में मैंने बोला नहीं, तो अगर लॉन्ग टर्म में तो चाहिए, नहीं तो नहीं चाहिए, ठीक है. तो एक बार लुक एट दीज फिगर्स. वन ईयर टिप्स 4%, वन ईयर ट्रेजरी 5.8%, फाइव ईयर ट्रेजरी 6.9%, फाइव ईयर, इसके बारे में बोला नहीं था, मैं नया लिख रहा हूं. फाइव ईयर एजेंसी बॉन्ड. व्हाट बॉन्ड? एजेंसी बॉन्ड. कोई गवर्नमेंट का एजेंसी है, एजेंसी बॉन्ड गारंटीड बाय गवर्नमेंट, गारंटीड बाय गवर्नमेंट. गवर्नमेंट बोल रहा है पैसा नहीं डूबेगा, गारंटीड बाय गवर्नमेंट 7.4%. इन दोनों में डिफरेंस क्या है आप देख लो. इन दोनों में ट्रेजरी और एजेंसी दोनों में गवर्नमेंट का बैकिंग है, दोनों में गवर्नमेंट का बैकिंग है, पर ट्रेजरी इज लिक्विड, ट्रेजरी इज, एजेंसी इज नॉट लिक्विड, इट लैक्स लिक्विडिटी. फाइव ईयर कॉर्पोरेट बॉन्ड, फाइव ईयर कॉर्पोरेट बॉन्ड 10%, ठीक है. ये सारे रेट्स मैंने लिखे हैं बोर्ड पे. वन ईयर टिप्स, वन ईयर ट्रेजरी, फाइव ईयर ट्रेजरी, फाइव ईयर एजेंसी बॉन्ड गारंटीड बाय गवर्नमेंट, फाइव ईयर कॉर्पोरेट बॉन्ड, सही है. ओके, जो फर्स्ट वाला रेट है 4%, उसमें इन्फ्लेशन प्रीमियम है कि नहीं है? नहीं है, बिकॉज इन्फ्लेशन का प्रोटेक्शन है ना, इन्फ्लेशन का प्रोटेक्शन है, मतलब इन्फ्लेशन प्रीमियम नहीं है. उसमें डिफॉल्ट रिस्क है क्या? नहीं है. लिक्विडिटी रिस्क है क्या? नहीं है. मेच्योरिटी रिस्क है क्या? नहीं है. वन ईयर कुछ भी नहीं है, तो है क्या? रिस्क फ्री रियल, रिस्क फ्री रियल. ये रिस्क फ्री रियल है, ठीक है ना. सेकेंड वाले में क्या आ गया? इन्फ्लेशन. वन ईयर, वन ईयर मेच्योरिटी अभी भी गड़बड़ नहीं है, लिक्विडिटी लिक्विडिटी, डिफॉल्ट डिफॉल्ट नहीं है. प्रॉब्लम क्या है? इन्फ्लेशन प्रीमियम. सर दिस इज नॉट इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड, तो आई वॉन्ट इन्फ्लेशन प्रीमियम. वॉट इज द इन्फ्लेशन प्रीमियम? 1.8%. तो क्वेश्चन पूछेगा, देखे वॉट इज द इन्फ्लेशन प्रीमियम? 1.8%. वन ईयर ट्रेजरी, फाइव ईयर ट्रेजरी, मेच्योरिटी रिस्क प्रीमियम, ट्रेजरी ट्रेजरी लिक्विड, पूरा डिफॉल्ट का स्कोप ही नहीं है, बट वन ईयर फाइव ईयर क्या? मेच्योरिटी रिस्क प्रीमियम हाउ मच? 1.1%. फाइव ईयर ट्रेजरी, फाइव ईयर एजेंसी, बट गारंटीड बाय गवर्नमेंट, क्या? लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम. ओके, डिफॉल्ट नहीं है बिकॉज गारंटीड बाय गवर्नमेंट लिखे हैं, ठीक है. तो इसमें डिफॉल्ट
हो सकता है सॉरी क्या लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम, और लास्ट वाला 5 ईयर एजेंसी 5 ईयर कॉर्पोरेट व्हाट डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम, इससे कंपेयर करें डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम। ये डिफॉल्ट नहीं कर सकता, ये डिफॉल्ट कर सकता है, वरना तो 5 ईयर ही ना जो मैच्योरिटी बोल रहा है, तो फिर वो इससे कंपेयर नहीं कर रहा है, यू आर कंपेयरिंग परहैप्स विद दिस, ठीक है ना। तो इफ यू आर कंपेयरिंग लॉजिकली देन यू अंडरस्टैंडिंग इंक्रीमेंटली सारा कॉम्पोनेंट्स मिल रहा है, सारा कॉम्पोनेंट्स मिल रहा है, ठीक है ना। तो ये कॉम्पोनेंट्स ऑफ द रेट ऑफ रिटर्न होते हैं, पर दिस रिक्वायर्स मोर इन्वेस्टमेंट ऑफ टाइम। तो अभी तो मैं ब्रीफली डिक्टेट कर रहा हूं, बट फिर भी ये उस तरह से जैसे कंप्लीट होना है ठीक से नहीं हुआ है, ठीक है। तो राइट डाउन प्लीज, सो एलओएस बी कॉम्पोनेंट्स ऑफ इंटरेस्ट रेट, एलओएस बी कॉम्पोनेंट्स ऑफ इंटरेस्ट रेट, कॉम्पोनेंट्स ऑफ इंटरेस्ट रेट, ठीक है। तो कॉम्पोनेंट्स ऑफ इंटरेस्ट रेट जो लिखा है उससे वी आर ब्रिंग आउट 3 एरोज टू रिड्यूस द नोट्स, ठीक है, जिससे नोट्स कम थे लिखाना पड़े। 3 एरो निकाल लिया, फर्स्ट वाला रिस्क फ्री रियल रेट, रियल रेट, दूसरा इन्फ्लेशन प्रीमियम, इन्फ्लेशन प्रीमियम, तीसरा रिस्क प्रीमियम, ठीक है। और रिस्क प्रीमियम में देयर आर 3 पार्ट्स, तो रिस्क प्रीमियम में वी हैव डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम, डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम, लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम, मैच्योरिटी रिस्क प्रीमियम। डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम, लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम, मैच्योरिटी रिस्क प्रीमियम, ठीक है ना। नोट्स का फ्लो चल रहा है, पॉइंट नंबर एलओएस क्या चल रहा है, बी, ठीक है ना। और इस पे केवल चार्ट बनाए हैं, ठीक है। अब लेट्स जस्ट नेम देम सो दैट आई कैन कैरी इट आउट। ये हो गया 1, 2, 3, 4 एंड 5, ठीक है, सो दैट सबको इंडिविजुअल रिस्पेक्ट मिल जाएगा। नाउ नंबर 1, शॉर्ट में बोल दे रहे हैं आरएफ रियल, आरएफ रियल डैश एवरी इन्वेस्टमेंट, प्लीज राइट डाउन एवरी इन्वेस्टमेंट, एवरी इन्वेस्टमेंट इन्वॉल्व्स sacrifice of current consumption, every investment involves sacrifice of current consumption, every investment involves sacrifice of current consumption, sacrifice of current consumption, full stop. RF real is the opportunity cost, RF real is the opportunity cost of sacrificing current consumption. RF real is the opportunity cost of sacrificing current consumption. Is the opportunity cost of sacrificing current consumption. वैसे ये बहुत important होता है, because this is determined by economic theory, okay, not by mathematics. और इंटरेस्ट रेट चेंज होने से बॉन्ड मार्केट पूरा चेंज हो जाता है, ठीक है। बॉन्ड मार्केट इज बिगर देन द स्टॉक मार्केट, तो ये इतना इंपॉर्टेंट होता है ना कि वी हैव अ चैप्टर इन लेवल 2 इन पोर्टफोलियो मैनेजमेंट डिवोटेड टू द डिटर्मिनेशन ऑफ आरएफ रियल, कि एज अ फंड मैनेजर हाउ विल यू फोरकास्ट दिस इज गोइंग टू फॉल और राइज वगैरह वगैरह, बट एट लेवल 1 ओवर हियर वी जस्ट नीड टू फील इट। हाँ ठीक है, समझ में आ गया जो बेसिक कॉम्पोनेंट इंटरेस्ट रेट का। नेक्स्ट नंबर टू इन्फ्लेशन प्रीमियम, इन्फ्लेशन प्रीमियम डैश इट इज द एक्स्ट्रा रिटर्न डिमांडेड, इट इज द एक्स्ट्रा रिटर्न डिमांडेड
for the expected loss of purchasing power. For the expected loss of purchasing power. For the expected loss of purchasing power. For the expected loss of purchasing power due to inflation. Due to inflation. Expected loss of purchasing power due to inflation. Full stop. Aise pooch raha hu, respond karna. Which inflation would be relevant? Last year ka inflation, ya expected inflation for the next year? Expected inflation. But last year ka inflation, would it generally be used for the purpose of forecasting the expected inflation? Yes. The past is just used as a guide to predict the future, along with several other circumstances which are existing right now. Okay? But we are concerned with expected inflation, of course. Bolte bolte ek language galat bol diya. I said expected inflation for the next year. Why next year? If I am making a 10-year investment, what? 10 saal ka investment. So I need expected average inflation for the next 10 years. Expected average inflation. Average mein aane wale 10 saal mein kya inflation hoga? Wo mere man mein chalna chahiye. So it will be depending upon my time horizon. Main invest kitne saal ke liye kar raha hu. Theek hai na? Okay, niche mein note. Para change, note. Point number 3 mein jaane ke pehle note. Likhna hai, note. If an investment provides inflation protection, if an investment provides inflation protection, if an inflation provides in, sorry, if an investment provides inflation protection, comma, the investor is not exposed to purchasing power risk. The investor is not exposed to purchasing power risk. Investor is not exposed to purchasing power risk. To purchasing power risk. Full stop. Hence, inflation premium is not required. Inflation premium is not required. Is not required. Full stop. Example. When you pay example. Treasury inflation protected security. Example, treasury. Treasury means government. Inflation protected security. Treasury inflation protected security. Bracket tips. अब इसके बहाने से टिप्स को बोलने का मौका मिल रहा है तो मेरे को बहुत ज्यादा फायदा है आगे पढ़ाते हुए तो मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा हूं एक बार बता रहा हूं ये क्या होता है लिसन सुना प्लीज अब लिखना मत उसका फेस वैल्यू सपोज 1000 है डोंट राइट लेट मी जस्ट एग्जॉस्ट माई सेल्फ आई एम क्लियर देन आई विल डिक्टेट फेस वैल्यू 1000 है कूपन रेट इज से 3% पर एनम पेएबल सेमी एनुअली Payable semi-annually. इससे क्या पता चला हर 6 महीने में 30 रुपया मिलेगा कि 15 रुपया 15 रुपया आई होप कैलकुलेशन हो गया आपके मन में 3% ऑफ 1000 30 30 का आधा 15 15 15 15 15 मिलेगा सपोज जो मेच्योरिटी है इसका दैट इज 5 ईयर्स क्या 5 ईयर्स मेच्योरिटी है और इसका जो अब इसका हिसाब किताब कैसे होता है समझा रहा हूं आपने ये परचेस कर लिया 1000 पे 6 महीना बीता कंपनी आपको 3% देने वाला है ठीक है वो 3% जो देने वाला है वो किस पे देगा सुनना 6 महीने में इन्फ्लेशन मेजर्ड एज पर अ सर्टेन इंडेक्स नंबर अनाउंस्ड बाय देम बिफोर हैंड जैसे इंडिया में सपोज सीपीआई क्या सीपीआई का तो फुल फॉर्म पता होगा क्या कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स WPI क्या होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स नंबर तो एक बास्केट ऑफ कमोडिटीज का एवरेज में इन्फ्लेशन है ना तो एक पर्टिकुलर इंडेक्स नंबर है उसके हेल्प से इन्फ्लेशन मेजर किया गया एंड फर्स्ट 6 मंथ में द इन्फ्लेशन वॉज 2% हाउ मच तो उस केस में द फेस वैल्यू विल बी एडजस्टेड अपवर्ड्स टू 1020 द फेस वैल्यू विल बी एडजस्टेड टू 1020 1020 इज ओके विथ यू एंड यू विल गेट 3% ऑफ 1020 का हाफ 3% ऑफ 1020 कितना प्लीज 3% ऑफ 1020 उसका आधा 3% ऑफ 1020 का आधा 15.3
15.3, 15 रुपया 30 पैसा मिलेगा आपको, खत्म हो गया जून, 1 जून चालू हुआ था, जून एंड खत्म। अब जून टू दिसंबर में इन्फ्लेशन 1% और हुआ, 1% और हुआ। लास्ट एडजस्टेड फेस वैल्यू क्या था? 1020 इंटू 1.01, प्लीज कैलसी, 1020 इंटू 1.01 1030 पॉइंट समथिंग, दैट इज एडजस्टेड प्रिंसिपल नाउ, एडजस्टेड फेस वैल्यू। तो नाउ यू विल गेट, ये जो निकाले हो इसके ऊपर 3% इंटू हाफ, इसके ऊपर 3% इंटू हाफ निकालना, इसके ऊपर 3% कैलसी में नॉर्मल चीज करना है, इंटू 0.03 करना है ना, और इक्वल टू जो आया फिर डिवाइड बाई 2, कितना 15.45 करीब बोल रहे, 4345 बोल रहे ना, कुछ भी ठीक है वापस से। तो ऐसे करके आप समझ लो क्या होगा, हर 6 महीने में जो इन्फ्लेशन होगा वो प्रीवियस एडजस्टेड वैल्यू के साथ एडजस्ट होगा, एडजस्ट होके जो एडजस्टेड वैल्यू आया उस पर कूपन मिलेगा, कूपन इज द इंटरेस्ट रेट द कंपनी विल पे, बट नॉट ऑन द फेस वैल्यू, ऑन द एडजस्टेड फेस वैल्यू, ऑन द, जो लोग कैलकुलेटर में करते जा रहे थे उन लोग का लेटेस्ट फेस वैल्यू 1031 कुछ आया था क्या, कुछ आया था सपोज 1031, नेक्स्ट 6 महीने में क्या हुआ सुनना, डिफ्लेशन क्या हुआ, पॉसिबल है कि नहीं है? है, अपने कंट्री में नहीं होता है, ठीक है, बिकॉज वी आर इन अ ग्रोइंग फेज ऑफ इकोनॉमिक साइकिल, वरना जापान हैज सफर्ड फ्रॉम 20 ईयर्स ऑफ डिफ्लेशन, ठीक है। तो इन दैट केस नॉट अ बिग थिंग, डिफ्लेशन हैपेंस व्हेन इकोनॉमी इज मैच्योर एंड दे कूल डाउन, डिफ्लेशन हैपेंस। तो 1.5% डिफ्लेशन हुआ, पहला तो ये बताना जो आज 2 मिनट टाइम वेस्ट किया था, अगर किया था तो 1.5% डिफ्लेशन का फैक्टर क्या, फिर से रिदम, 5% का फैक्टर 1.05, 7% का फैक्टर 1.07, 10% का फैक्टर 1.1, माइनस 1% का फैक्टर 0.99, माइनस 2% का फैक्टर 0.98, माइनस 1.5% का फैक्टर 0.985। आपको दिक्कत हो रहा है तो आप ऐसे सो, परसेंटेज वाइज 1.5% का माना 98.5%, 0.985, यानी वो जो 1031 जो लोग कैलसी में निकाल रखी है वो मल्टीप्लाई होगा 0.985 से, किससे मल्टीप्लाई होगा 0.985 से, क्या आ रहा है 1014.75 को स्टूडेंट बोल रहे हैं, 1014.75, तो आपको मिलेगा 3% ऑफ 1014.75 इनटू व्हाट, हाफ। प्रोसेस समझ में आ रहा है, सीएफए एग्जाम्स आर नॉट अबाउट इस तरह से गंदा गंदा कैलकुलेशन मजा ले लेके करवाएगा, पर अपना जो एजुकेशन सिस्टम है ना, जिससे अपने सबका जो स्कूलिंग होता है उसमें ऐसा है कि अगर कोई चीज को केवल थियरी वाइज बोलते रहे ना, कॉन्क्रीट वाइज नहीं बोले तो समझ में उतना आता नहीं है। तो बहुत बार कमांड वर्ड कैलकुलेट नहीं है, बट हम लोग नंबर्स यूज करते हैं क्लास में, बिकॉज दैट मेक्स इट कॉन्क्रीट रादर देन रिमेनिंग व्हाट, एब्स्ट्रैक्ट। अगर मैं टिप्स को ये बोल के छोड़ दूं इन्फ्लेशन प्रोटेक्ट करेगा, पर उससे वॉक द टॉक करूं कैसे प्रोटेक्ट करेगा, वो क्लियर हो गया ना, कि जो फेस वैल्यू है वो इन्फ्लेशन से एडजस्ट होते जाएगा और उसके ऊपर कूपन लगेगा। पर 5 साल बाद जब पैसा लौटाने का बात आएगा ना, 5 साल का बॉन्ड था उस समय तो फेस वैल्यू एडजस्ट होते गए, एडजस्ट होते होते अगर फेस वैल्यू पहुंच गए 1070, मन से बोल रहा हूं 1070, तो 1070 वापस मिलेगा, ठीक है। पर अगर एडजस्ट होते होते 970 हो गए, पॉसिबल है बीच में अगर डिफ्लेशन हो गया हो, इज इट पॉसिबल और नॉट पॉसिबल कि वो 1000 के नीचे चला गया है, पॉसिबल। तो लास्ट में 1000 वापस मिलेगा, कितना समझ गए, यानी कि वो 1000 के नीचे नहीं मिलेगा, आपको 1000 तो मिलना ही है, ऊपर हुआ तो ऊपर, वरना क्या 1000, बट बीच में अगर वो 1000 के नीचे गया तो अलाउड है, तो 3% ऑफ 1000 के नीचे वाले अमाउंट पे मिलेगा, पर लास्ट में यू विल गेट एटलीस्ट 1000 बैक, ठीक है। दिस इज द वे इन विच टिप्स ऑपरेट्स, ठीक है, ट्रेजरी इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड सिक्योरिटी। ये चीज का डिटेल्स अपने फिक्स्ड इनकम में है, कहां पे, फिक्स्ड इनकम, फिक्स्ड इनकम जो टॉपिक है ना बॉन्ड, उसमें यहां पे ये डिटेल्स नहीं है, वॉक द टॉक, ठीक है, कि रिगार्डिंग कैसे टिप्स ऑपरेट करता है। तो कई बार क्या होता है, वी टेंड टू, एज अ टीचर आई टेंड टू डू समथिंग, कि भाई मेरे को अगर पता है कोई चीज कहीं और पे है, एक बार अगर आपको बोल दिया, कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस पे हिट किया, फिर तो वापस से जब उधर जाएंगे वी विल डू इट प्रॉपरली ना, इन अ रिटन मैनर, ठीक है। तो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट, यू जस्ट, ठीक है, कुछ कम्युनिकेट हुआ था, बट दैट्स अ पार्ट ऑफ द डिफरेंट टॉपिक विल कम ओवर देयर, ठीक है। तो ट्रेजरी इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड सिक्योरिटी, ठीक है, नेक्स्ट देखना। तो मैं डिक्टेट नहीं कर रहा हूं बिकॉज डाइवर्जन हो जाएगा।
नंबर थ्री, सॉरी नंबर थ्री, ये नोट था क्या? एक सेकेंड, ये नोट था क्या? और एक नोट, और एक नोट, इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन, इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन इज अ स्पेशलिटी. इन्फ्लेशन प्रोटेक्शन इज अ स्पेशलिटी विच हैज टू बी मेंशनड इन द नेम ऑफ द बॉन्ड, विच हैज टू बी मेंशनड इन द नेम ऑफ द बॉन्ड, इन द नेम ऑफ द बॉन्ड, ऑफ द बॉन्ड, फुल स्टॉप. इफ नथिंग इज मेंशनड, इफ नथिंग इज मेंशनड कॉमा, if nothing is mentioned comma, there is no protection, there is no inflation protection. If nothing is mentioned comma, there is no inflation protection, there is no inflation protection, full stop. Hence you will demand, hence you will demand kya real rate ya nominal rate? Nominal rate. You will demand nominal rate, nominal rate. ब्रैकेट में दैट इज इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन, दैट इज इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन प्रीमियम. नॉमिनल रेट मतलब दैट इज इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन प्रीमियम, इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन प्रीमियम, इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन प्रीमियम. ओके, ब्रैकेट क्लोज. अब पॉइंट नंबर थ्री, पॉइंट नंबर थ्री, डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम, default risk premium. Dash, default may be defined as, default may be defined as counterparty failure, default may be defined as counterparty failure, counterparty failure in fulfilling its obligations, in fulfilling its obligations, in fulfilling its obligations. I hope the language is perfect with you. आप किसी से भी contract करते हो, ठीक है? तो we are in a contract right now wherein you have paid me fees for the purpose of my preparing you for the exam. If I do not, that's a default. खैर इस context में बात हो रहा है, you are lending money to somebody. वो पैसा आपको नहीं दे रहा है, कूपन नहीं दे रहा है, पैसा मार ले रहा है, that is default. उसका posh definition क्या हो गया? Counterparty failure. डिफॉल्ट जहां पे भी आएगा, इट्स काउंटर पार्टी फेलियर, फुल स्टॉप. ट्रेजरी सिक्योरिटीज, ट्रेजरी सिक्योरिटीज, एंड सर्टन एजेंसी सिक्योरिटीज गारंटीड बाय द गवर्नमेंट, एंड सर्टन एजेंसी सिक्योरिटीज गारंटीड बाय द गवर्नमेंट, certain agency securities guaranteed by the government, bracket mein example municipal bonds, example municipal bonds, municipal bonds, bracket close. kisko feeling nahi aa raha to apne KMC ka baat kar rahe hain, theek hai? to kolkata municipal corporation bond issue karte hain, bombay mein BMC, theek hai? wo log agar bond issue kar rahe, because wo log ko bhi paisa chahiye na, they have to improve the roads, this and that, whatever it is. So in that case, उन bonds में भी government का guarantee है, ठीक है? तो चल रहा treasury securities. फिर क्या language था? Language का tone क्या था? Treasury securities and certain agency securities guaranteed by the government. Bracket something something something. Bracket close. Cannot default. Cannot default. Bracket के बाद cannot default. Full stop. All other securities, all other securities are exposed to, all other securities are exposed to, are exposed to different levels of default risk, different levels of default risk, different levels of default risk indicated by their credit rating. Different levels of default risk indicated by their credit rating, by their credit rating, full stop.
उसी में लोअर द रेटिंग, फुल स्टॉप के बाद लोअर द रेटिंग, लोअर द रेटिंग, रेटिंग अगर कम है कॉमा हायर द प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट, सही है, लोअर द रेटिंग, रेटिंग अगर कम है हायर द प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट, हायर द प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट एंड देयरफॉर, एंड देयरफॉर हायर डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम, हायर डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम डिमांडेड, हायर डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम डिमांडेड, हायर डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम डिमांडेड बाय द इन्वेस्टर, हायर डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम डिमांडेड बाय द इन्वेस्टर, डिमांडेड बाय द इन्वेस्टर, ओके, ज्यादा रिटर्न चाहिए, फुल स्टॉप, पैराचेंज नोट. उसका बात ही नहीं हो रहा है, ही सेइंग दैट सर बट इन केएमसी देयर इज लिक्विडिटी रिस्क. अभी लिक्विडिटी रिस्क का बात ही नहीं कर रहे, तो डिफॉल्ट रिस्क का बात कर रहे हैं. एक हेडिंग था रिस्क प्रीमियम, रिस्क प्रीमियम का तीन पार्ट हुआ था, एक डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम, लिक्विडिटी है वो. मैं तो रिस्क प्रीमियम के ऊपर नोट्स नहीं लिखा रहा, मैं तो केवल डिफॉल्ट रिस्क प्रीमियम के ऊपर नोट्स लिखा रहा हूं, ठीक है. तो केएमसी जो है वो अदर एजेंसी में आएगा, उसी के ब्रैकेट में लिखा है. तो केएमसी इज नॉट लिक्विड, केएमसी का बॉन्ड्स आर नॉट लिक्विड, वी विल वांट अ हायर रिटर्न बट नॉट फॉर डिफॉल्ट, फॉर व्हाट, लैक ऑफ लिक्विडिटी, ठीक है. नोट लिखना, टू पॉपुलर, नोट, टू पॉपुलर रेटिंग एजेंसीज, रेटिंग एजेंसीज इन द वर्ल्ड, टू पॉपुलर रेटिंग एजेंसीज इन द वर्ल्ड, ठीक है ना. अब उनका लिखा रहा हूं, ये है स्टैंडर्ड एंड पुअर और ये है मूडीज. कॉपी करने, स्टैंडर्ड एंड पुअर एंड मूडीज, इनका जो रेटिंग सिंबल्स है वो है ट्रिपल ए, डबल ए, ए ट्रिपल बी. यहां पे एक बार स्टॉप लेना है, यहां पे मूडीज में ए स्मॉल डबल ए, ए स्मॉल ए सिंगल कैपिटल ए, बी स्मॉल डबल ए. स्टाइल समझ गया होगा दोनों का, ठीक है. यहां पे एक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं बिकॉज ऑफ सम रीजन, और इस लाइन के बाद वापस कंटिन्यू कर रहे हैं. तो ट्रिपल बी के बाद एसएनपी में क्या लिखूं, डबल बी, फिर क्या सिंगल बी, फिर क्या ट्रिपल सी, फिर क्या डबल सी. एक बार यहां पे स्टॉप करते हैं, राइट साइड में आते हैं, राइट साइड में लिखाना कैपिटल बी फॉलोड बाय व्हाट, स्मॉल ए, फिर क्या कैपिटल बी, फिर क्या सी डबल ए, और फिर क्या सी ए, ठीक है. दैट्स द लोएस्ट रेटिंग. ये जो नीचे का रेटिंग्स है ना, सारा का सारा नीचे का, इनको बोलते हैं जंक, जंक फूड होता है ना, डेंजरस, जंक और स्पेक्युलेटिव, जंक और स्पेक्युलेटिव और हाई यील्ड, हाई यील्ड. यील्ड का इंग्लिश लैंग्वेज मतलब क्या हुआ, रिटर्न या रिस्क, रिटर्न. तो जिसमें हाई रिस्क हो रिटर्न भी तो हाई देगा, दे आर हाई यील्डिंग बॉन्ड्स, दे विल गिव अ वेरी हाई रिटर्न बट यू आर टेकिंग अनड्यू रिस्क, देयर इज अ वेरी वेरी हाई चांस दैट दे विल डिफॉल्ट, ठीक है ना. जबकि ये जो ऊपर में था दे आर कॉल्ड इन्वेस्टमेंट ग्रेड, लिख देना इन्वेस्टमेंट ग्रेड बगल में, इन्वेस्टमेंट ग्रेड, इन्वेस्टमेंट ग्रेड, ठीक है. तो इंडिया जो है वो इन्वेस्टमेंट ग्रेड के लास्ट नॉच पे है, ठीक है. तो ये एक बार रेटिंग का आइडिया हुआ, ठीक है, बिकॉज उसका एलैबोरेशन फिक्स्ड इनकम में है. वंस अगेन नेक्स्ट पॉइंट नंबर व्हाट, पॉइंट नंबर फोर, पॉइंट नंबर फोर, पॉइंट नंबर फोर इज लिक्विडिटी रिस्क, लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम, लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम, लिक्विडिटी रिस्क प्रीमियम डैश, इट रेफर्स टू, इट रेफर्स टू द एक्स्ट्रा रिटर्न, इट रेफर्स टू द एक्स्ट्रा रिटर्न डिमांडेड, इट रेफर्स टू द एक्स्ट्रा रिटर्न डिमांडेड बाय एन इन्वेस्टर, एक्स्ट्रा रिटर्न डिमांडेड बाय एन इन्वेस्टर फॉर द लैक ऑफ लिक्विडिटी, फॉर द लैक ऑफ लिक्विडिटी,
for the lack of liquidity. Full stop. Liquidity refers to the ability to create or offload, to create or offload positions with speed and at fair price. Fatafat sahi daam pe, theek hai, and at fair price. Full stop. Real estate, for example, is one of the least liquid assets. Full stop. Treasuries ka matlab treasury securities, theek hai, short mein bolte treasuries, on the other hand are most liquid, theek hai, so real estate sabse least, treasury sabse jyada liquid. Number five, kya tha? Maturity risk premium. Isme likh do, the price of a bond may be given by dash next line equation likh raha hu, P0 equal to FV divided by 1 plus R to the power N. ठीक है, this is what we were doing today. आप लोग 1000 को full करते जा रहे थे. R से एक arrow निकालो नीचे और लिखो, here R is the discount rate which keeps on changing. And accordingly, P0 changes. क्या लिखा हूं, एक लैंग्वेज पूछ रहा हूं, P0 changes के बाद कुछ एक्स्ट्रा ऐड करने का मन हो रहा है, हेल्प मी. P0 changes इन द ऑपोजिट डायरेक्शन या सेम डायरेक्शन? ऑपोजिट डायरेक्शन. दिख रहा है आपको, R डिनोमिनेटर में है, R बढ़ेगा तो P0 गिरेगा, तो P0 changes in the opposite direction, ठीक है, वो इन द ऑपोजिट डायरेक्शन को डबल अंडरलाइन कर लो, ठीक है, बाद में उस पर रिवाइज करते समय ध्यान देना, ऑल दो अपने बहुत बार रिविजिट करेंगे, ठीक है, कि ऑपोजिट डायरेक्शन. फुल स्टॉप. Since 1 plus R is raised to the power n, I hope you are getting the tone of the language. कि 1 plus R तो power n किया हुआ ना, is raised to the power n, here comes the maturity effect. तो power n पे ध्यान दोगे तो maturity का feel आ जाएगा. Here comes the maturity effect. Full stop. Long term investments. ब्रैकेट में n is big. लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स बोलना चाह रहे, n is big, पावर 10, पावर 30, ठीक है ना, n is big, ब्रैकेट क्लोज, आर मोर वॉलेटाइल देन शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स. लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स आर मोर वॉलेटाइल देन शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स. Full stop. This means if R changes,
This means if R changes, comma, the price of long-term bonds, the price of long-term bonds changes by a greater percentage. The price of long-term bond changes by a greater percentage than the price of short-term bonds. Price of long-term bonds changes by a greater percentage than the price of short-term bonds. Greater percentage than the price of short-term bonds. Than the price of short-term bonds. Full stop. Hence, we require an extra return. We require an extra return when we invest for the long term. We require an extra return when we invest for the long term. We require an extra return when we invest for the long term. Full stop. This extra return is maturity risk premium. This extra return is maturity risk premium. Maturity risk premium. ठीक है? पर इसमें practice छुट गया अपना. बीच में जो example लिया था ना, 4, 5.9, 6.8 याद है वो सब? और उसके बिना, it's just English language. ठीक है तो? So in that case, incomplete a topic का discussion. ठीक से हुआ नहीं है, we'll continue. ठीक है? But write up हो गया. ठीक है? So we'll continue this next week because you remember Monday अलग topic चलता है, Wednesday अलग, Friday अलग, so that 1 week का time रहता है अगर किसी का miss हो जाए तो. ठीक है ना? Okay. Next class Friday को है अपना. मैंने ठीक से decide नहीं किया because क्या topic इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि जैसे क्या होता है CFA में June और December में syllabus same रहते हैं. June and December calendar year में syllabus same है. Next June में the curriculum changes slightly. So we tend to touch upon those topics जो कि कोई हालत में next June में change नहीं होने वाला है. Are you getting my point? क्योंकि बहुत जन June में देंगे next year. तो अगर मैंने कुछ ऐसा पढ़ा दिया जिसका syllabus next year change होगा तो वो तो waste चला जाएगा ना. तो I'll have to just research and communicate. I'll communicate over the message. ठीक है? Yeah. तो Friday 11:15 is the next class. Also जिनका first class miss हुआ था Monday को, वो लोग please एक बार fourth floor में बात कर लो to arrange the same. ठीक है?